In today's session, I'm going to cover some ethical issues in research publications, which will cover the basic ethical issues, then what is plagiarism, what is fabrication, what is falsification, and also how to use copyrighted works. And of course, I would like to cover some IPR issues also over here. So let's start with today's session, that is ethical issues in research publications. See, actually your research publication is the final stage of research, and therefore it is a responsibility for all the researchers, and the researcher have to have a responsibility to ensure that their publications are honest, clear, accurate, complete, and balanced. See here, each word is very important. Every researcher have a responsibility to ensure that their publications are honest, clear, accurate, complete, and balanced, and should avoid misleading, selective, or ambiguous reporting. And not only the researcher, but the editors are also having some responsibilities regarding integrity of research literature. And here you can see publication ethics are for authors, are for reviewers, and for editors also. For authors, they should ensure that the paper is original one, it is not published anywhere, and he has cited all the references he consulted. It should not be duplicate submission, it should not be redundant submission, and there should not be any conflict of interest. And for reviewers, they should maintain the confidentiality, competency, and they should check all the cited works. And as far as editors are concerned, fairness in manuscript evaluation should be there, confidentiality in the process of evaluation should be maintained, and they should address the conflict of interest, if any, right? So these three people are involved in publication of a research paper. Then there are some of the research ethics, like honesty and integrity should be there. Then if you are using animal as the subject, if you are using human as the subject, then their protection and care is very important. And your publication should be a responsible publication. Confidentiality, respecting copyright and IPR, and objectivities, these are the research ethics. Now, in my previous lecture also, I told you one thing while discussing self-archiving process, that how the submitted paper goes step by step towards publication. See here, you can see author submits the article to the editorial office. एडिटोरियल ऑफिस उसका क्वालिटी और प्लेजरिज्म चेक करता है, उनमें उनको ओरिजिनल लगा तो इट इज एक्सेप्टेड फॉर पीयर रिव्यू। फिर एडिटोरियल बोर्ड क्या करता है, एडिटोरियल बोर्ड आपको रिव्यूअर के पास में, एटलीस्ट टू क्वालिफाइड एक्सपर्ट्स के पास में आपका पेपर भेजता है, एंड उनसे जब रिपोर्ट आते है तब एडिटर इन चीफ जो होता है वो डिसीजन लेता है बेस्ड ऑन द रिव्यूअर्स रिव्यू। फिर एडिटोरियल ऑफिस आपको नोटिफाई करता है वेदर द पेपर इज एक्सेप्टेड, रिजेक्टेड, और एनी रिवीजन इज रिक्वायर्ड। ऑथर विल रिवाइज द आर्टिकल अगेन, एंड रिवाइज आर्टिकल्स विल बी नोटिफाइड टू द एडिटर्स, और वो सब सेटिस्फाई होने के लिए इट इज एक्सेप्टेड फॉर द पब्लिकेशन। तो ये लाइफ साइकिल होता है एनी रिसर्च पब्लिकेशन का। नाउ पब्लिकेशन एथिक्स को डिस्क्राइब करने वाले बहुत सारे गाइडलाइन डॉक्यूमेंट्स हैं, जिसके बारे में आपको बीइंग पीएचडी स्कॉलर्स आपको पता होना बहुत इम्पोर्टेंट चीज होती है। एक तो आप जो जर्नल में आपका पेपर भेज रहे हो उसमें जर्नल्स इंस्ट्रक्शंस होते हैं जिसको पढ़ना बहुत इम्पोर्टेंट होता है। देन ब्लैकवेल इज अ पब्लिशर, ब्लैकवेल की बेस्ट प्रैक्टिस गाइडलाइंस है। Then COPE is very important. COPE stands for Committee on Publication Ethics. Or UGC
स्कोप डॉक्यूमेंट को फॉलो करता है. दैट इज व्हाई इट इज ऑल इम्पोर्टेंट फॉर ऑल द रिसर्चर्स. देन देर इज वन मोर गाइडलाइन, दैट इज ICMJ, दैट इज इंटरनेशनल कमिटी ऑफ मेडिकल जर्नल एडिटर्स. देन GPP, दैट इज गुड पब्लिकेशन प्रैक्टिस फॉर फार्मास्यूटिकल कंपनीज. देन EMWA, दैट इज यूरोपियन मेडिकल राइटर्स एसोसिएशन. देन CSC, इट इज WEM is also there, that is World Association of Medical Editors, and ACE is there, that is European Association of Science Editors. तो इतनी सारी स्टैंडर्ड गाइडलाइंस आपके पास में है, लेकिन द मोस्ट इम्पोर्टेंट टू फॉलो इज स्कोप, ठीक है, दैट इज कमिटी ऑन पब्लिकेशन एथिक्स. नाउ यू कैन सी दिस इज द होम पेज ऑफ ICMJE, दैट इज इंटरनेशनल कमिटी ऑफ मेडिकल जर्नल एडिटर्स. और इसमें देखिए उन्होंने सभी रिस्पॉन्सिबिलिटीज और सभी एथिकल वैल्यूज ये पेज में दिए हैं. मैंने यहाँ पे प्लेजरिज्म शब्द डाला सर्च बॉक्स में, तो प्लेजरिज्म के बारे में देखिए, साइंटिफिक मिसकंडक्ट, एक्सप्रेशन ऑफ कंसर्न, रिट्रैक्शन, इस प्रकार की गाइडलाइंस मुझे ये डॉक्यूमेंट से मिली. साइंटिफिक मिसकंडक्ट के लिए ये पूरे गाइडलाइंस आपको पढ़ने हैं. देन देर इज वन मोर गाइडलाइन, जैसे मैंने देखा था गुड पब्लिकेशन प्रैक्टिस GPP गाइडलाइंस, उसका ये होम पेज है, आप देख सकते हो. दिस इज द होम पेज फॉर यूरोपियन मेडिकल राइटर्स एसोसिएशन, उन्होंने भी रिसर्च की बहुत सारी गाइडलाइंस यहाँ पे दी है. देखिए ये उनका डॉक्यूमेंट है, वाइट पेपर जिसे हम कहते हैं, और उसमें उन्होंने पूरे डॉक्यूमेंट्स को एक्सप्लेन किया है, एथिकल पॉइंट्स को. देन CSE, काउंसिल ऑफ साइंस एडिटर्स, ये भी वेबसाइट है एक गाइडलाइन की, और इसमें आप देखेंगे वाइट पेपर ऑन पब्लिकेशन एथिक्स, इसको आप क्लिक करेंगे तो ये पूरा चीजें जो है आपको यहाँ पे मिलेंगी रिगार्डिंग एथिकल इश्यूज. देन WEM इज ऑल्सो देयर, और ये मेडिकल एडिटर्स के लिए है गाइडलाइंस. इसमें देखिए WEM में उन्होंने पॉलिसीज करके एक लिंक दी है, और उसमें उन्होंने देखिए एथिक्स एंड प्रोफेशनलिज्म, यानी बेसिक एथिक्स क्या होते हैं, उसके बाद में ऑथर्स के लिए कौन से एथिक्स होते हैं, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, ये सब के बारे में गाइडलाइंस यहाँ पे दी है. दिस इज वेब. देखिए देन पीयर रिव्यू, अदर पब्लिकेशन रिलेटेड इशू. देन वन मोर इज देयर, दैट इज यूरोपियन एसोसिएशन ऑफ साइंस एडिटर्स गाइडलाइन, और उसका ये होम पेज है, आप यहाँ पे देख सकते हो. सो दीज आर द बेसिक डॉक्यूमेंट्स ऑन द गाइडलाइंस ऑफ रिसर्च एथिक्स. नाउ देर आर फोर बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ रिसर्च एथिक्स. सबसे पहले विश्वसनीयता, दैट इज इंटीग्रिटी. देन रिस्पेक्ट, देन गुड कॉन्सिक्वेंसेस एंड फेयरनेस. दीज फोर आर जनरल प्रिंसिपल्स ऑफ एनी रिसर्च एथिक्स. एंड नॉर्वेजियन नेशनल कमिटी फॉर मेडिकल एंड हेल्थ रिसर्च एथिक्स गाइडलाइंस, उन्होंने काफी सारे एथिकल इश्यूज का वर्णन किया है. द फर्स्ट वन इज क्वेस्ट फॉर ट्रूथ, एकेडमिक फ्रीडम, क्वालिटी, वॉलंटरी इन्फॉर्म्ड कंसेंट, कॉन्फिडेंशियलिटी, इम्पार्शियलिटी, इंटीग्रिटी, गुड रेफरेंस प्रैक्टिसेस, कॉलेजियलिटी, इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ग्लोबल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड फॉलोइंग द लॉज एंड रेगुलेशंस. इतने सारे पॉइंट्स उन्होंने एथिकल पॉइंट्स में लिए हैं. Now, there are some best practices in publication ethics also. सबसे पहली है ट्रांसपेरेंसी, यानी कौन ऑथर है, वो फर्स्ट ऑथर है, उन्होंने अगर क्लिनिकल ट्रायल लिया है तो क्लिनिकल ट्रायल का नंबर क्या है, तो ये पूरे पब्लिकेशन प्रोसेस में ट्रांसपेरेंसी मेंटेन की जाती है. और एक चीज होता है, जब आप पेपर लिखते हो तो दो चीजें होती है, एक तो आपको किसी ने मदद की है, दूसरा आपका को ऑथर है, इक्वली रिस्पॉन्सिबल. जिन्होंने कुछ मदद की है उनका नाम आपको एक्नॉलेजमेंट्स में डालना है, और ऑथरशिप को एक्चुअली डिफाइन करना है कि कितने ऑथर्स है. ओके, तो सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूशन जिसका है इन कॉन्सेप्चुअलाइजेशन, डिजाइनिंग एंड एक्विजिशन ऑफ डाटा और एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा, वो ऑथर कहलाता है. और जो ड्राफ्ट करता है आर्टिकल, उसको क्रिटिकली रिवाइज करता है, वो भी ऑथरशिप में आता है. ठीक है, एंड फाइनल अप्रूवल ऑफ द वर्जन टू बी पब्लिश, जो बनाता है वो भी ऑथर के
डेफिनेशन में आता है। तो ये करेक्ट ऑथरशिप और एक्नॉलेजमेंट ये आपको देखना है। देखो कभी कभी बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं, जनरली साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, उसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं। कोई भी एक रिसर्च रिपोर्ट बनता है तब, तो इसमें कलेक्टिंग ऑथरशिप जो होता है वो डिफाइन करना बहुत इम्पोर्टेंट होता है। दैट इज ऑल्सो द वन ऑफ द बेस्ट प्रैक्टिस। यानी जिसका सबसे ज्यादा काम है उसको फर्स्ट ऑथर करके आपको एक लीडिंग स्पिरिट देना है, और बाद में सबके नाम ऑथरशिप में आने चाहिए। ठीक है, वैसे ही ग्रुप में ऑथरशिप देने के लिए भी बेस्ट प्रैक्टिसेस दी गई है। रिडंडेंट पब्लिकेशंस का मतलब होता है मल्टीपल पब्लिकेशंस। देखिए कभी कभी आप थीसिस लिखते हो, थीसिस में का एक चैप्टर आप पब्लिश करते हो, तो कभी कभी कॉन्फ्रेंस में प्रेजेंट कर देते हो, कभी कभी उसको पोस्टर्स में भेजते हो, राइट? तो कभी कभी कुछ जर्नल पब्लिशर्स इनको मल्टीपल पब्लिकेशन नहीं मानते हैं, राइट? दैट इज वन ऑफ द बेस्ट प्रैक्टिस। और आपका पेपर फ्रेशली एक्सेप्ट होता है। नाउ रिसर्च इंटीग्रिटी को प्रमोट करना, मतलब रिसर्च मिसकंडक्ट में फैब्रिकेशन, फॉल्सिफिकेशन और प्लेजरिज्म आता है, तो एडिटर्स ने इसका जांच करना जरूरी है। दैट इज वन ऑफ द बेस्ट प्रैक्टिस। देन अगर आप ह्यूमन बीइंग को यूज कर रहे हैं एज अ सब्जेक्ट, एनिमल को यूज कर रहे हैं, तो उनकी क्लिनिकल ट्रायल्स जो होती है तो उसको आपको रजिस्टर करना पड़ता है। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कुछ उनके रजिस्ट्रेशन साइट्स दिए हैं, वहाँ पे आपको रजिस्टर करना पड़ता है और वो इन्फॉर्मेशन आपको जर्नल एडिटर्स को देनी पड़ती है। ठीक है, और ऑफ कोर्स जो ऑथर होता है वो कॉपीराइट होल्डर होता है, उसका वो डेटा होता है। ओके, तो उसके आईपीआर प्रोटेक्शन के बारे में भी आपको समझना चाहिए। सपोज आप किसी व्यक्ति के रिपोर्ट्स यूज कर रहे हो तो उसका नाम कहीं नहीं आना चाहिए, तो वो कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करना भी बेस्ट प्रैक्टिस होती है। ऑफ कोर्स कल्चर्स और हेरिटेज के बारे में आप कुछ डेटा लेते हो तो उसका रिस्पेक्ट करना एक बेस्ट प्रैक्टिस है। देन अगर आपके पास में कोई पेपर आया और उसमें रिसर्च मिसकंडक्ट पाया गया, तो आप डायरेक्टली उसको रिसर्च मिसकंडक्ट डिफाइन करके बैन नहीं करोगे। आपको वो ऑथर को, रिसर्चर को मौका देना पड़ता है कि भैया ये हमको पाया गया है, ऐसा ऐसा कंप्लेंट्स है, ऐसे ऐसे कंप्लेंट्स है, तो आपको सबसे पहले ऑथर को बताना जरूरी होता है। और कभी कभी कोई कोई पेपर में कुछ गलतियां हो जाती है, तो एरिटम का प्रावधान होना चाहिए। ठीक है, एरिटम यानी बाद में जो करेक्शंस है वो करेक्शंस देने की प्रथा, और रिट्रैक्शन की भी फैसिलिटी होनी चाहिए। दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द बेस्ट प्रैक्टिस। अभी रिट्रैक्शन क्या है वो मैं कुछ स्लाइड्स के बाद में आपको बताऊंगी, क्योंकि दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट इशू नाउअडेज। फिर मैं अगर एडिटोरियल बोर्ड में हूँ तो क्या उस जर्नल में मेरा पेपर नहीं आएगा? हाँ, अलाउ करते हैं पेपर को, सिर्फ मेरे पेपर के लिए मैं एडिटोरियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज शेयर नहीं करूँगी। तो अपने स्टाफ का पेपर भी पब्लिश कर सकता है वो जर्नल। एंड ऑफ कोर्स आपको पता है कि टाइम की क्या वैल्यू है। जब एक रिसर्च स्कॉलर 5 साल अपने देता है रिसर्च के लिए, तो उसके पब्लिकेशंस भी टाइमली होने चाहिए। दैट इज द नीड। तो वो एडिटोरियल बोर्ड का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, रिव्यूअर्स का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि उनकी जिम्मेदारी वो उतने टाइम में पूरी करें। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब है जैसे पेटेंट ओनरशिप, स्टॉक ओनरशिप, कंसल्टेंसीज, स्पीकर की फीस, तो ऐसे कुछ इंटरेस्ट है तो वो क्लियरली एडिटोरियल बोर्ड को बताना, दैट इज द बेस्ट प्रैक्टिस। और जैसे जर्नल सप्लीमेंट्स, स्पेशल इश्यूज, सेक्शंस अगर पब्लिश करते हैं तो फंडेड रिसर्च है तो वो वैसे फंडिंग कहाँ से आया है वो लिखना ट्रांसपेरेंसी में, दैट इज इम्पोर्टेंट। एंड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करना, इफ इट इज ओपन एक्सेस तो क्रिएटिव कॉमन्स का यूज करना चाहिए, लाइसेंसिंग सिस्टम्स का। एंड ओपन एक्सेस नहीं है तो कॉपीराइट एग्रीमेंट्स को फॉलो करना चाहिए।
these are all actually the basic ethical points. Okay. Now I am coming to a very popular word nowadays, और आपका thesis भी check होगा for plagiarism. Okay. अभी देखिए, there are two issues. एक तो copyright का violation और दूसरा है plagiarism. अभी बहुत लोगों का एक मिसअंडरस्टैंडिंग मिसकंसेप्शन है कि प्लेजरिज्म इज सिनोनिमस टू कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट, बट इट इज नॉट सो. देयर इज सम डिफरेंस. वो डिफरेंस क्या है वो ये फिगर में आपको दिखेगा. दीज टू, कॉपीराइट एंड प्लेजरिज्म, दीज टू आर ओवरलैपिंग कॉन्सेप्ट्स बट नॉट एग्जैक्टली सेम कॉन्सेप्ट्स. प्लेजरिज्म डील्स विद मोरल एस्पेक्ट्स, कॉपीराइट डील्स विद लीगल एस्पेक्ट्स. कॉपीराइट का हमारे यहाँ पे कानून है, कायदा है, और जिसके तहत आपको पनिशमेंट्स भी होती है कायदे के द्वारा. इट इज क्रिमिनल ऑफेंस. ठीक है. व्हाट प्लेजरिज्म इज? प्लेजरिज्म मींस व्हेन यू डोंट से वेयर यू टुक इट फ्रॉम. मतलब आपने कहीं ना कहीं से चुराया है लेकिन आप उसको एक्नॉलेज नहीं कर रहे हो, वो ओरिजिनल सोर्स को छुपा के रख रहे हो और कह रहे हो कि इट इज माय ओरिजिनल वर्क. दैट इज एक्चुअली चोरी, प्लेजरिज्म. कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट मींस कॉपीराइट किसको मिलता है? ओरिजिनल वर्क को मिलता है. तो जो क्रिएटर होता है उसकी आप परमिशन ना लेते हुए उसके वर्क का इस्तेमाल कर रहे हो. देखिए, एक्नॉलेज करना और परमिशन लेना ये दो अलग अलग चीजें हैं. कॉपीराइटेड वर्क्स में जब भी लिखा होता है कि कॉपीराइटेड कैन नॉट रिप्रोड्यूस्ड विदाउट द परमिशन ऑफ द कॉपीराइट होल्डर, ऐसी जब वहाँ पे नोट होती है तो आपको एक्नॉलेज तो करना ही करना है कॉपीराइटेड वर्क को, लेकिन आपको परमिशन भी सॉर्ट करनी है. और ये जो ओवरलैपिंग आप देख रहे हो, इट मीन्स बोथ. यहाँ पे प्लेजरिज्म भी हुआ है और कॉपीराइट का इंफ्रिंजमेंट भी हुआ है. That means when you take it without the permission and pass it off as your own work, right? So this is actually the difference between copyright and plagiarism. देखिए, when we talk about copyright, it is a part of intellectual property rights, right? अभी यहाँ पे आप देख सकते होंगे कि copyright statement जो होता है, जैसे आप कोई भी book लीजिए, उसके ऊपर में जो मेन पेज होता है, टाइटल पेज, उसके पीछे में नीचे के साइड में कॉपीराइट स्टेटमेंट होता है. तो वो ये कॉपीराइट सिंबल होता है, उसके आगे जो कॉपीराइट होल्ड करता है, क्रिएटर, उसका नाम होता है, और उसके बाद में ईयर ऑफ क्रिएशन होता है. तो ये तीन चीजों से बनता है कॉपीराइट स्टेटमेंट. अभी देखिए, कॉपीराइट सिंबल, ईयर ऑफ फर्स्ट पब्लिश एंड नेम ऑफ द कॉपीराइट होल्डर, ये तीन से बनता है. लेकिन एक चीज को ध्यान में रखिए कि अगर आप अपना जो इंडिया का कॉपीराइट ऑफिस है न्यू दिल्ली में, वहाँ जाके फॉर्म भर के, फीस भर के कॉपीराइट नहीं भी करते, देन ऑल्सो योर वर्क कैन गेट कॉपीराइटेड. ये एक ही IPIC है जहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने नहीं करते हुए भी आपको बेनिफिट्स मिल सकते हैं. लेकिन इफ यू थिंक इट इज अ वेरी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट, वेरी वैल्यूएबल डॉक्यूमेंट, यू प्लीज गो एंड लीगली कॉपीराइट इट विथ द रजिस्ट्रेशन. नाउ सी, यू आर ऑल रिसर्च स्कॉलर्स, डज इट मीन कॉपीराइट स्टेटमेंट दिखा के वो किताब को फेंक देना बगल में, नहीं नहीं कॉपीराइटेड है, हम इसमें से कुछ नहीं ले सकते, ऐसा कुछ नहीं है. हमारे कायदे में एक प्रोविजन है फेयर यूज का, वो एक क्लॉज है जिसके अंदर आप नॉन कमर्शियल वर्क, लर्निंग, टीचिंग, क्रिटिसाइजिंग पर्पस के लिए कॉपीराइट वर्क्स का इस्तेमाल कर सकते हो. तो फेयर यूज के कुछ क्राइटेरिया है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ. देखिए, आपको एक सिंपल सा उदाहरण मैं बताती हूँ. सपोज आप किसी डीएनए पे काम कर रहे हो, ठीक है, तो आपको बहुत सुंदर इमेज चाहिए उसकी थीसिस में डालने के लिए. तो आपने क्या किया,
गूगल इमेजेस में गए और वहां से डीएनए की बहुत सारी इमेजेस अवेलेबल है, उसमें से सबसे अट्रैक्टिव इमेज लेके आपने थीसिस में डाली, यहाँ तक ठीक है, और एक्नॉलेज भी कर दिया कि हमने गूगल इमेजेस से लिया है। लेकिन आपको एक चीज पता है क्या, मोर देन 60% गूगल इमेजेस आर कॉपीराइटेड एंड नीड्स परमिशन टू रिप्रोड्यूस। मतलब अगर आप बिना परमिशन लेते हुए अगर उसको कॉपी पेस्ट करते हो अपने पेपर में तो वो वायलेशन हो जाता है। तो आपको क्या करना पड़ता है कि उसका कॉपीराइट स्टेटमेंट हर गूगल इमेज का चेक करने के बाद में ही आपको उसको अपने काम में लेना है, राइट? अभी देखिए, हमारा जो कॉपीराइट एक्ट था वो पहला एक्ट जो बना वो 1914 में बना, और उसके बाद में 1957 में हमारा फुल फ्लेश कॉपीराइट एक्ट आया, और उसमें अभी 2005 में 2012 में काफी सारे अमेंडमेंट्स हुए हैं। एंड उस वक्त जब कॉपीराइट एक्ट थे इंडिया में, नाउ व्हाट कॉपीराइट इज एक्चुअली, इट इज अ फॉर्म ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ, और वो ओरिजिनल वर्क्स को प्रोटेक्ट करता है। इसमें लिटरेरी वर्क्स, ड्रामेटिक वर्क्स, म्यूजिकल वर्क्स, आर्टिस्टिक वर्क्स, इवन द परफॉर्मेंसेस ऑफ द डांसर्स, द एक्टर्स, देन कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, आर्किटेक्चरल वर्क्स, ये सब चीज़ों पे कॉपीराइट लगता है, कोई भी क्रिएटिव एक्सप्रेशन। बट इट डज नॉट प्रोटेक्ट फैक्ट्स, आइडियाज, सिस्टम्स एंड मेथड्स ऑफ ऑपरेशंस। आई रिपीट, कॉपीराइट डज नॉट प्रोटेक्ट फैक्ट्स, आइडियाज, सिस्टम्स एंड मेथड्स ऑफ ऑपरेशंस। ओके, कॉपीराइट होने के लिए दो चीजों की आवश्यकता होती है। इट शुड बी योर ओरिजिनल वर्क, वो चेक किया जाता है वेदर इट इज ओरिजिनल और नॉट, और दूसरी होती है इट मस्ट बी फिक्स्ड इन अ टेंजिबल मीडियम ऑफ एक्सप्रेशन। जैसे मैं कुछ सोच रही हूँ कि अमावस्या की रात है, मेघ गरज है, बिजली कड़क रही है और धुआंधार बारिश हो रही है, और ऐसे में एक मर्डर हो जाता है, तो ये मैं जो सोच रही हूँ वो तो मैं कॉपीराइट नहीं कर सकती। हाँ, लेकिन ये सोच के अगर मैं एक नॉवेल लिखती हूँ, मर्डर मिस्ट्री, दैट नॉवेल कैन बी प्रोटेक्टेड। ऐसी सिचुएशन में मैं एक फोटोग्राफ निकालती हूँ तो वो फोटोग्राफ मैं कॉपीराइट कर सकती। ऐसे इसमें मैं अगर ड्राइंग करती हूँ, कोई पिक्चर निकालती हूँ तो दैट पिक्चर कैन बी कॉपीराइटेड। इसका मतलब है कॉपीराइट होने के लिए आपका ओरिजिनल वर्क होना चाहिए और वो मूर्त स्वरूप में आना चाहिए, एक्सप्रेशन में आना चाहिए, केवल आइडिया फैक्ट्स नहीं होते। देखिए, जैसे मैं आपको एक फैक्ट्स एंड फिगर्स के बारे में भी बता दूँ, जैसे भारत, हमारे प्रधानमंत्री का कहना है कि भारत एक युवा देश है, तो इस स्टेटमेंट को आपको अगर सिद्ध करना है तो आप युवा की डेफिनेशन करोगे। सब देखिए, आपने युवा का डेफिनेशन किया 18 इयर्स से 35 इयर्स तक, फिर आप जाओगे सेंसस रिपोर्ट में, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक रिपोर्ट होता है, राइट? तो आप वहाँ पे जाओगे और वहाँ से डेटा लोगे के लेटेस्ट सेंसस रिपोर्ट में ये 18 से 35 साल के बीच में कितनी आबादी है, टोटल आबादी इतनी, और इतनी आबादी अगर 50% के ऊपर जाती है तो भारत युवा देश है, राइट? तो ये सिद्ध करने के लिए आप नेचुरली फिगर्स वहाँ से लोगे, है ना? तो केवल आपको उसका रेफरेंस देना है कि फॉर मोर ऑथेंटिसिटी वी हैव कंसल्टेड इंडियन सेंसस रिपोर्ट ईयर सो एंड सो, राइट? तो इस प्रकार से आपको डेटा फैक्ट्स यूज करने में कोई बंधन नहीं होता है। इसके बाद में ये कॉपीराइट का बंडल जो है, अधिकारों का बंडल, इसमें कौन से राइट्स आपको मिलते हैं? रिप्रोडक्शन, यानी आपका काम मुझे रिप्रोड्यूस करना है मेरे वर्क में, तो आपको मेरी परमिशन लेनी पड़ेगी।
देन डिस्ट्रीब्यूशन, यानी आप देखेंगे ना बहुत सारे वेबलिंक्स वगैरह हम क्या करते हैं, इधर उधर स्प्रेड करते हैं, अगर वो कॉपीराइटेड है तो आपको उसके बारे में भी सोचना पड़ेगा। देन अडाप्टेशन, मॉडिफिकेशन अगर कुछ करते हो, जैसे ट्रांसलेशन करते हो, अगर इंग्लिश की मेरी बुक है आपने मराठी में ट्रांसलेशन किया विदाउट माई नॉलेज, वो गलत है, वो कॉपीराइट के अंतर्गत आप पकड़ा जाओगे, आपको मेरी परमिशन लेनी पड़ेगी। अगर मैं परमिशन देखती हूँ तो ठीक, अगर मैं कहती हूँ कि मेरी ओरिजिनल किताब है मुझे इतने रॉयल्टी चाहिए तो आपको मुझे फीस पे करनी पड़ेगी, तभी आप वो चीज़ कर सकते हो। फिर अगर मैंने कोई ड्रामा लिखा और आपको उसको डिस्प्ले या परफॉर्म करना है तो आपको मेरी परमिशन लेनी पड़ेगी, ओके, और मेरा जो भी हिस्सा है मुझे देना पड़ेगा, बिकॉज आई एम द ओरिजिनल क्रिएटर ऑफ दैट पर्टिकुलर आर्टिस्टिक थिंग, राइट। ये हमारा इंडियन कॉपीराइट ऑफिस है, copyright.gov.in, न्यू दिल्ली में प्लेस्ड है ये, और आप यहाँ से देखेंगे सब एक्ट्स, रूल, बायोपायरेसीज, उसके बाद में ई फाइलिंग, स्टेटस, सब ऑथेंटिक चीज़ें आपको यहाँ से मिलेगी, ओके। और आप देखेंगे कि ये कॉपीराइट का रजिस्ट्रेशन फ्लो होता है, जब भी आप आपका क्रिएटिव वर्क कॉपीराइट करने के लिए जाते हो तो आपका एप्लीकेशन इतने सारे स्टेजेस से गुजर के फिर आपको कॉपीराइट का सर्टिफिकेट मिलता है। उसके लिए अलग अलग क्रिएटिविटी के लिए अलग अलग चार्जेस आपको पे करने पड़ते हैं रजिस्टर्ड कॉपीराइट्स को। अभी हमारा सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि हम हमारे रिसर्च पर्पस के लिए कॉपीराइट वर्क्स का इस्तेमाल कैसे करेंगे, तो उसके लिए उन्होंने फेयर यूज, उचित उपयोग का क्लॉज दिया हुआ है। उचित उपयोग में क्या क्या आता है, एक तो परमिशन एक्वायर करो, दूसरा रॉयल्टी मांगता है तो फीस पे करो, तीसरा बड़े लेवल पे कुछ प्रोजेक्ट करना है तो कॉन्ट्रैक्ट्स और लाइसेंसेस, आपसी करार बनाओ, तो ये तीन चीजें जो है ये फेयर यूज में इंक्लूड होती है। अभी फेयर यूज यानी क्या है, एक्चुअली इट इज एन एग्जेम्पशन टू कॉपीराइट लॉ, और जैसे कमेंट्री करना है, न्यूज़पेपर रिपोर्टिंग करना है, क्रिटिसिज्म करना है, रिसर्च एजुकेशन, इसके लिए फेयर यूज लागू होता है कॉपीराइटेड वर्क्स पे, राइट। और फेयर यूज के अंतर्गत अगर आप उचित उपयोग उस चीज का करोगे तो परमिशन और पेमेंट देने की जरूरत नहीं होती है, राइट। एंड फेयर यूज टू बी फेयर क्या क्या चीजें ध्यान में रखना है, देखिए फेयर यूज का मतलब ये नहीं है कि मैं टीचिंग पर्पस के लिए ले रही हूँ, मैं थीसिस के लिए ले रही हूँ तो मैं उसका पूरा के पूरा डॉक्यूमेंट कॉपी करूंगी, इट डज नॉट अलाउ यूज ऑफ अनदर्स एंटायर वर्क, पूरा डॉक्यूमेंट आप फेयर यूज में इस्तेमाल नहीं कर सकते, इट डज नॉट अलाउ यूज ऑफ एनी पार्ट ऑफ अनदर्स वर्क विदाउट एट्रीब्यूशन, आपने कुछ पार्ट भी लिया और एक्नॉलेजमेंट नहीं दिया तो भी वो फेयर यूज नहीं होता, ठीक है, मतलब एंटायर वर्क लेना नहीं, थोड़े से पार्ट लेना और उसको प्रॉपर एक्नॉलेज करना। सो फेयर यूज अलाउज यू टू यूज पार्ट्स ऑफ अनदर्स कॉपीराइटेड वर्क विदाउट परमिशन और चार्ज, ओके, एंड आपको एट्रीब्यूशन देना जरूरी है, एक्नॉलेजमेंट साइटेशन देना जरूरी होता है, दैट इज फेयर यूज। नाउ फेयर यूज टू बी फेयर मतलब आपने किया हुआ यूज फेयर है या नहीं है ये समझने के लिए आपको कुछ क्राइटेरिया दिए गए, नियम दिए गए हैं। वो कहते हैं कि जो कॉपीराइटेड वर्क है उसका केवल स्मॉल पोर्शन ही आपको अलाउड है लेने के लिए विथ प्रॉपर एक्नॉलेजमेंट, दैट इज द क्राइटेरिया ऑफ ब्रेविटी। दूसरी चीज है जैसे आपका रिसर्च वर्क चल रहा है, आपके पास टाइम लिमिटेड है और आपने किसी का कॉपीराइटेड वर्क यूज किया है तो स्पॉन्टेनिटी अगर है, आपके पास टाइम नहीं है उसकी परमिशन लेने के लिए, तो आप उसको एक ईमेल डाल दीजिए, कर्टसी ईमेल, कि हमने केवल थीसिस पर्पस के लिए इतना इतना मैटर आपके कॉपीराइटेड वर्क से लिया है, उनसे कुछ आता है रिप्लाई तो ठीक है, नहीं आता है तो आप समझ लेना कि उनको कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा क्राइटेरिया है क्यूमुलेटिव इफेक्ट, इसका मतलब है जैसे मेरी किताब 2000 रुपए की है और मेरा पब्लिशर
मुझे पर कॉपी पे 400 रुपये यानी 20% मुझे रॉयल्टी देता है मेरी किताब पे। और अगर आपने मेरी किताब लाइब्रेरी से इशू की और पूरी की पूरी फोटो कॉपी करके रख ली, तो नेचुरली मेरे इनकम पे उसका असर पड़ रहा है। मैं ओरिजिनल ऑथर हूँ, मेरी वो किताब है, मेरा वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, और आपने बिना खरीदे यानी मेरा नुकसान किया ना, यानी 400 रुपये मेरे नुकसान किए। तो ऐसा इकोनॉमिक, अगर आप उसको ओरिजिनल क्रिएटर को डिप्राइव करते हो इकोनॉमिक इससे, तो वो फेयर यूज में नहीं आता है। ओके, सो फेयर यूज में आता है कि आपका पर्पस क्या है, कमर्शियल नॉन कमर्शियल है, आपका नेचर ऑफ यूज क्या है, आप कितना क्वांटिटी उस पेपर का यूज कर रहे हो कॉपीराइटेड वर्क का, और उसका इफेक्ट एज अ ओरिजिनल क्रिएटर मेरे ऊपर क्या है। तो ये 4 पॉइंट्स के ऊपर में फेयर यूज को इवेल्युएट किया जाता है। नाउ जैसे कि मैंने कहा कि क्रिटिसिज्म, कमेंट्री, न्यूज रिपोर्टिंग, टीचिंग, स्कॉलरशिप, रिसर्च में आप कॉपीराइटेड वर्क्स का फेयर यूज कर सकते हो। ओके, नॉन कमर्शियल पर्पस के लिए। अभी देखिए, सबसे पहला क्राइटेरिया फेयर यूज का क्या था, दैट इज ब्रेविटी। ब्रेविटी यानी स्मॉल पोर्शंस ही आप यूज कर सकते हो। देखिए, ये जो स्मॉल पोर्शंस की डेफिनेशन अलग अलग हो सकती है। जैसे मेरे हिसाब से एक पैराग्राफ स्मॉल पोर्शन है, किसी और के हिसाब से 1 पेज इज स्मॉल पोर्शन, किसी थर्ड पर्सन के हिसाब से 10 पेजेस कैन बी वन स्मॉल पोर्शन। तो ये स्मॉल पोर्शन का डिफाइन करने के लिए एक कॉन्फ्रेंस ली गई थी, और वो कॉन्फ्रेंस की कुछ इंटरेस्टिंग रिजोल्यूशंस मैं आपको बताना चाहती हूँ। वो कहते हैं, अगर मोशन पिक्चर है तो 10% और 3 मिनट्स, विच एवर इज लेस, उतना ही अमाउंट आपको आप लेने के लिए फेयर यूज में लेना चाहिए। 10% और 1,000 वर्ड्स, विच एवर इज लेस ऑफ टेक्सुअल मैटर। उसके बाद में 10% और 30 सेकेंड, विच एवर इज लेस ऑफ म्यूजिक। ओके, सो ये सब उन्होंने गाइडलाइंस दी है, वो आप ये वेबसाइट पे देख सकते हैं। नाउ जैसे कि मैंने कहा, कॉपीराइट में आपको रिप्रोडक्शन, पब्लिशिंग, परफॉर्मेंस, कम्युनिकेशन टू पब्लिक, अडाप्टेशन, ट्रांसलेशन, असाइनमेंट्स के लिए आपको एक इकोनॉमिक राइट मिलता है। मीन्स किसी और को ये करने के लिए परमिशन देने के साथ साथ यू कैन क्लेम द रॉयल्टी ऑल्सो, दैट इज इकोनॉमिक राइट। लेकिन ये जो कॉपीराइट बंडल होता है ना, उसमें एक और राइट का बंडल होता है, दैट इज स्पेशल राइट्स, दैट आर मोरल राइट्स। ओके, तो इकोनॉमिक राइट्स, आपको रॉयल्टी तो मिलेगी मिलेगी, लेकिन आपके स्पेशल राइट्स भी होते हैं जिसको हम मोरल राइट्स कहते हैं। उसमें आता है राइट टू पैटर्निटी, मीन्स क्लेम ऑफ ऑथरशिप ऑफ द वर्क। राइट ऑफ पैटर्निटी मीन्स कैसे, जैसे मैंने एक किताब लिखी, वो किताब का कॉपीराइट मैंने ट्रांसफर किया पब्लिशर को, लेकिन बेसिक क्लेम ऑफ ऑथरशिप मेरा है अंडर दिस मोरल राइट्स, क्योंकि वो मेरी क्रिएटिविटी है। मैंने केवल मार्केटिंग के लिए पब्लिशर को ट्रांसफर किया है। उसके बाद में दूसरा है राइट टू इंटीग्रिटी, मतलब उसकी विश्वसनीयता। मीन्स इसका मतलब ये होता है टू रिस्ट्रेन और क्लेम डैमेजेस इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी डिस्टॉर्शन, म्यूटिलेशन, मॉडिफिकेशन। यानी कोई और मेरी ओरिजिनल कलाकृति का डिस्टॉर्शन कर रहा है, उसको म्यूटिलेट कर रहा है, उसमें मॉडिफिकेशंस कर रहा है विदाउट माय परमिशन, तो राइट टू इंटीग्रिटी के अंडर में मैं डैमेज चार्जेस मांग सकती हूँ। इसका एक बहुत ही सुंदर सा असली उदाहरण मैं आपको देना चाहती हूँ। देखिए, ये जो पिक्चर है, इसमें आपको जवाहरलाल नेहरू जी दिख रहे हैं, एंड दिस पर्सन इज अमरनाथ सहगल। ये जो अमरनाथ सहगल जी है, वो स्कल्पचर्स बनाते थे, ब्रॉन्ज की मूर्तियां बनाते थे। तो 1957 में इनको बुलाया गया, क्योंकि दिल्ली में जो विज्ञान भवन है उसका रिनोवेशन करना था। तो इनको कहा गया था कि उनके पोर्च में प्रस्तापित करने के लिए एक ब्रॉन्ज की मुरल बनाओ। 1962 में अमरनाथ सहगल जी ने 40 फीट बाय 140 फीट की मुरल बनाई, जो वहां पे प्रस्तापित की गई। 1979 में उसी भवन का फिर से रिनोवेशन निकला, तो द देन अथॉरिटीज जो थी, उन्होंने उस मूरल को जो अमरनाथ सहगल जी ने बनाई थी, उनकी कलाकृति थी, उसको वहां से निकाल के
स्टोर हाउस में डंप किया। जब इनको अमरनाथ सहगल जी को पता चला तो उन्होंने सीधा सीधा यूनियन ऑफ इंडिया पे 50 लाख रुपए के डैमेज चार्जेस मांगे अंडर मोरल राइट्स। और कोर्ट ने भी बोला कि यस, मोरल राइट्स ऑफ द आर्टिस्ट आर वायलेटेड, पेड डैमेजेस एंड वर्क बी रिटर्न टू द आर्टिस्ट। यानी डैमेजेस चार्जेस उसको देने पड़े और उनकी कलाकृति उनको सम्मान के साथ वापस की गई। अभी देखिए, कॉपीराइट एक चीज ऐसी है जिसमें ऑल द सोर्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन आते हैं, जैसे फिल्म्स है, उसके बाद में आर्किटेक्चरल वर्क है, ड्राइंग है, फोटोग्राफ है। तो एक बहुत ही जोरदार किस्सा हुआ था कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट का, दैट वाज क्रेजी फोर केस। एंड द केस वाज बिटवीन राम संपत वर्सेस राकेश रोशन एंड राजेश रोशन, 2008 इन बॉम्बे। देखिए, क्रेजी फोर पिक्चर का जो टाइटल सॉन्ग था वो शाहरुख खान और ऋतिक रोशन पे फिल्माया गया था, ठीक लेकिन उसमें एक पीस ऑफ म्यूजिक ऐसा था जो राम संपत ने सोनी एरिक्सन मोबाइल एडवर्टाइजमेंट के लिए कंपोज किया था। वो ट्रैक ऑफ म्यूजिक उठा के उन्होंने ये सॉन्ग में कॉपी पेस्ट किया। देखिए, बॉम्बे में जैसे फ्राइडे फिल्म रिलीज होती है तो मंडे को राम संपत जी ने उसको चैलेंज किया बॉम्बे हाई कोर्ट और डैमेज चार्जेस मांगे 4 करोड़ रुपीस। कोर्ट ने कहा फिल्म कैन नॉट बी रिलीज विदाउट विद दिस इंफ्लुएंस सॉन्ग। तो उनकी थर्सडे को आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट हुई 2 करोड़ में, तब जाके फ्राइडे को वो फिल्म रिलीज होगी। एम आई ऑडिबल फ्रेंड्स? यस यस मैम, मैडम, आपको समझ में आ रहा है ना सर? यस मैम, यस मैम। देखिए, ये कॉपीराइट अवेयरनेस हम सब में होना बहुत आवश्यक होता है, नहीं तो बड़े बड़े कॉपीराइट के स्कैंडल्स होते हैं। अभी देखिए, जेके राउलिंग और सॉल्ट लेक दुर्गा पूजा कमिटी कोलकाता के बीच में ऐसा ही एक कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट का केस हुआ। एक्चुअली हुआ ऐसे कि हैरी पॉटर बहुत चल रहा था उस वक्त में, और सॉल्ट लेक करके कलकत्ता में एक जगह है, वहाँ की दुर्गा पूजा कमेटी ने क्या किया कि हॉगवर्ड कैसल था ना हैरी पॉटर में, उसी तरह का ये स्टेज बनाया और उसके ऊपर हैरी पॉटर के चित्र लगा दिए। ये बात जब जेके रावलिंग्स तक चली गई दुर्गा पूजा के इसकी, तो उन्होंने ये दुर्गा पूजा कमेटी पे 20 लाख के डैमेज चार्जेस मांगे, क्योंकि वो उनका कॉपीराइट था, राइट? तो दिल्ली हाई कोर्ट को इसके बीच में आना पड़ा और उन्होंने कहा कि ये तो रिलीजियस फंक्शन है दुर्गा पूजा, तो कमिटी कुड कंटिन्यू विद पेंडोल टिल पूजा। और फिर उन्होंने एक डिक्लेरेशन दिया कि इसके बाद में ऐसे कॉपीराइट कैरेक्टर्स का वो यूज नहीं करेंगे विदाउट टेकिंग द परमिशन, राइट? तो ऐसे कॉमन लाइफ में भी हमको बहुत सारे उदाहरण ऐसे मिलते हैं जिसमें कॉपीराइट का वायोलेशन होता है। मैं और दो चीज आपको बताना चाहूंगी रिगार्डिंग फिल्म्स ओनली। एक तो थ्री इडियट्स के बारे में तो आपको पता है, राइट? अभी एक मूवी आई थी, दिस केस इज बिटवीन वाडिया मूवी टोन प्राइवेट लिमिटेड वर्सेस विशाल भारद्वाज। एक मूवी आई थी 1930s में, हंटर वाली, और उसमें एक कैरेक्टर था फियरलेस नादिया और स्टंट वुमन, तो वो कॉपीराइटेड कैरेक्टर था, राइट? द डिफेंडेंट प्रोड्यूस्ड अनदर मूवी रंगून इन 2016। अभी 2000 में एक और 2000 सॉरी 16 में एक और मूवी रिलीज हो गई रंगून, जिसमें कंगना रानावत ने एक रोल किया था लीडिंग रोल, और वो रोल का नाम था जानबाज चोली। लेकिन ये जो फियरलेस नादिया कॉपीराइटेड कैरेक्टर था उसका ये बिल्कुल कॉपी था, और वो
लीगल बैटल में आ गया। ठीक है, जैसे जानबाज चुली एग्जैक्टली कॉपीड कैरेक्टर था फियरलेस नादिया, उनका कॉस्ट्यूम, कैरेक्टर स्टेज, स्टाइल ऑफ वॉकिंग, वेयरिंग अ मास्क और व्हिप एंड बीइंग अ स्टंट वुमन और यूजिंग द फ्रेज ब्लडी हेल इन द मूवी, ये जो था वाज एवरीथिंग कॉपीड फ्रॉम फियरलेस नादिया। ओके, सो ये कोर्ट ने भी बोला कि यहाँ पे इंफ्रिंजमेंट हुई है और उनको बैंक गारंटी ऑफ 2 करोड़ देना पड़ा। राइट, उसके बाद में ये फिल्म आपको सबको पता है, गजनी। एक्चुअली गजनी का जो तमिल वर्षन था वो 2005 में रिलीज हुआ था और उसमें भी जो मेन कैरेक्टर था वो टेम्पररी मेमोरी लॉस का कैरेक्टर था और वो बाहर पर निकलता है उसके वाइफ के मर्डर का रिवेंज लेने के लिए। 2008 में उसका हिंदी वर्षन आया और उसमें भी वो जो मेन कैरेक्टर था वो शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस में सफर हो रहा था, लेकिन वो रिवेंज लेने निकला था उसके गर्लफ्रेंड के मर्डर का। यहाँ पे वाइफ और गर्लफ्रेंड इतना ही अंतर था। तो क्वेश्चन ये आया कि जैसे तमिल मूवी जो है उसका इंफ्रिंजमेंट किया गया क्या हिंदी वर्षन में? तो कोर्ट ने बताया कि यस देर वेर इंफ्रिंजमेंट। सो ये कॉपीराइट का जो ऑफेंस होता है वो होता है क्रिमिनल, इट इज क्रिमिनल ऑफेंस और इसमें सजाए क्या है एज पर द एक्ट, इट इज इम्प्रिजनमेंट अप टू 3 ईयर्स बट नॉट लेस देन 6 मंथ्स और फाइन 50,000 से 2 लाख के बीच में होता है। सो इट्स वेरी वेरी इम्पोर्टेंट फॉर ऑल द रिसर्चर्स, जो भी लिटरेचर से डील करते हैं वो सबको कॉपीराइट के बारे में पता होना एक एथिक है। राइट, जैसे कि मैंने कल भी आपको ये चीज बताई थी, कल मतलब परसों के लेक्चर में, कि ओपन एक्सेस लिटरेचर जो होता है उसके ऊपर में क्रिएटिव कॉमन्स लाइसेंसिंग सिस्टम्स आप यूज करते हुए आप लोगों को रेस्ट्रिक्ट कर सकते हो। देखिए जैसे पब्लिक डोमेन वर्क है तो आप कॉपी पब्लिश कर सकते हो, कमर्शियल यूज कर सकते हो, मॉडिफाई अडॉप्ट कर सकते हो, लाइसेंस भी चेंज कर सकते हो और आपको एक्नॉलेजमेंट देने की भी जरूरत नहीं होती अगर कॉमन नॉलेज है तो। लेकिन सीसी बाय ये अगर आपका लाइसेंसिंग सिस्टम है तो आपको ये सब चीज़ों की ज़रूरत होती है। बाय ऐसे होगा तो आपको लाइसेंस चेंज करने की अनुमति नहीं होती है, सीसी बाय एनडी है तो यहाँ पे आप मॉडिफाई और अडॉप्ट नहीं कर सकते, बाकी सब कर सकते हो। सीसी बाय एनसी है तो आप उसका कमर्शियल यूज़ नहीं कर सकते। सीसी बाय एनसी ऐसे है तो आप उसका कमर्शियल यूज़ नहीं कर सकते और उसका लाइसेंस चेंज नहीं कर सकते। बाय एनसी एनडी है तो आप कमर्शियल यूज नहीं कर सकते और उसको मॉडिफाई और अडॉप्ट नहीं कर सकते। दिस इज एक्चुअली क्रिएटिव कॉमन लाइसेंसिंग सिस्टम फॉर ओपन एक्सेस लिटरेचर। नाउ व्हाट प्लैजियरिज्म इज, मैंने कॉपीराइटेड वर्क्स को कैसे इस्तेमाल करना, व्हाट इज कॉपीराइट, व्हाट इज फेयर यूज, व्हाट इज इंफ्रिंजमेंट, केसेस ऑफ इंफ्रिंजमेंट, ये सब अभी तक डिस्कस की हूं। नाउ आई एम कमिंग टू अनदर एस्पेक्ट ऑफ रिसर्च एथिक्स, दैट इज प्लेजरिज्म। प्लेजरिज्म को हम वांग्मय चौर्य भी कहते हैं और आपने देखा होगा कि ये शब्द को पिछले 10 सालों में बहुत बड़ा वेटेज आया है। इसके पहले इतना तो कुछ नहीं था लेकिन 2008, 2009, 2030 के बाद में ये शब्द ने बहुत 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 चीजें इन्वॉल्व हो गई। व्हाट प्लेजरिज्म इज, इट इज द एक्ट ऑफ प्रेजेंटिंग अनदर्स वर्क्स और आइडियाज एज योर ओन, यानी किसी और के शब्द, किसी और के काम और किसी और के आइडियाज खुद की बताना, यानी उसको चोरी करना, दैट इज एक्चुअली द प्लेजरिज्म। ये जो प्लेजरिज्म वर्ड है वो लैटिन वर्ड से आया है प्लेगियरस और उसका मीनिंग है किडनैपर।
See, actually, definition says that plagiarism is the act of presenting the words, ideas, images, sounds, or the creative expression of others as your own. यहाँ पे देखिए, हर शब्द इम्पोर्टेंट है. किसी और के वर्ड्स, किसी और की आइडिया, किसी और के इमेजेस, साउंड्स और क्रिएटिव एक्सप्रेशंस आप खुद के बता रहे हो. दैट इज एक्चुअली प्लेजरिज्म. इट इज अ सॉर्ट ऑफ इंटेलेक्चुअल थेफ्ट. इट इज इम्प्रॉपर यूज ऑफ अदर्स राइटिंग्स, आइडियाज, आर्टिस्टिक एक्सप्रेशंस, म्यूजिक एटसेट्रा. इट इज प्रेजेंटिंग द वर्क्स ऑफ अनदर एज वंस ओरिजिनल वर्क. किसी और के काम को खुद का वर्क बताना. एंड फेलिंग टू क्रेडिट, मतलब वहां से लेना भी चीजें और उसको क्रेडिट भी नहीं देना, एक्नॉलेज भी नहीं किया. दैट इज द एक्ट ऑफ प्लेजरिज्म. एक बहुत अच्छी डेफिनेशन मिली एब्रिविएटेड, तो यहाँ पे लाई हूँ. प्लेजरिज्म, पी फॉर पुअर डॉक्यूमेंटेशन, एल फॉर लूज कंट्रोल, देन ए फॉर एक्ट ऑफ डिमोरलाइजिंग, जी इज गेटिंग पुअर रेपुटेशन ऑफ द कंट्री, आई इज इन्फॉर्मिंग द रॉन्ग हिस्ट्री, ए इज एक्ट ऑफ माल प्रैक्टिस, रिस्की लिटरेचर, इनविजिबल रेफरेंसिंग, सिलेक्टिव हॉरिफिक राइटिंग एंड मीनिंगलेस पैराफ्रेजिंग. आगे चलते हैं. प्लेजरिज्म देखिए दो प्रकार से होता है. कभी कभी एक्सीडेंटली हो जाता है, हम भूल जाते हैं एक्नॉलेज करना, एक आधा साइटेशन भूल जाते हैं एक्सीडेंटली. लेकिन कभी कभी वो नोइंगली होता है, तो उसको बहुत इंटेलिजेंट प्लेजरिज्म कहते हैं. ठीक है ना, मतलब किसी और को कॉपी करना और खुद का बताना. इसके लिए हम बहुत कुछ चीजें करते हैं, नोइंगली किया हुआ, बहुत सारे टूल्स यूज करते हैं और वो अपना कहलाते हैं. इट इज सीरियस एकेडमिक ऑफेंस. जब स्टार्टिंग में ये शब्द आया, तब वार्निंग देके छोड़ना, रिसबमिशन करवाना, आपको मार्क्स कम देना, आपको फेलियर घोषित करना, ऐसी चीजें, ऐसी पनिशमेंट्स मिलती थी. लेकिन अभी यूजीसी ने बहुत ही कड़क स्टैंड लिया है इसके बारे में और उन्होंने पनिशमेंट्स तय किए हैं. मैं आपको वो बताने जाऊंगी अगले स्लाइड्स में. दिस इज जस्ट अ फिलर. ये बॉस कहता है सबॉर्डिनेट को, ए मेरा मुझे प्लेजरिज्म का रिपोर्ट बना के दो. बंदा जाता है गूगल पे और प्लेजरिज्म का ही प्लेजराइज रिपोर्ट लाके देता है. देखिए, देर आर वेरियस टाइप्स ऑफ प्लेजरिज्म. एक होता है वर्ड फॉर वर्ड, मीन्स आपने कंट्रोल ए किया, दैट इज सिलेक्ट ऑल, कंट्रोल सी, कंट्रोल पी, नो एक्नॉलेजमेंट, कुछ नहीं कुछ नहीं, खुद खुद ने पूरा कॉपी करके पेस्ट किया, दैट इज डायरेक्ट प्लेजरिज्म. वर्ड फॉर वर्ड लिफ्ट. दूसरा होता है मोजेक. मोजेक यानी थिगड़े लाऊं, मीन्स दो लाइन यहाँ से, तीन लाइन वहां से, उसको फ्रेजेस में नहीं डालना, उसको एक्नॉलेज नहीं करना, दैट इज मोजेक. तीसरा होता है थिजोरस. थिजोरस का मतलब होता है पैराफ्रेजिंग. पैराफ्रेजिंग का मतलब क्या होता है, मैं आपको यहाँ पे बता दूँ. पैराफ्रेजिंग का मतलब यह है, एक्चुअली पैराफ्रेजिंग क्या होता है मैं आपको बता दूँ. सपोज आपने एक आर्टिकल पढ़ा, तो आपको उसमें से वर्ड्स नहीं उठाने. आप आर्टिकल एक बार पढ़ो, दो बार पढ़ो, चार बार पढ़ो, 10 बार पढ़ो, 25 बार पढ़ो और उसका अर्थ अपने दिमाग में डाल रखो. एंड डोंट यूज द वर्ड्स ऑफ अदर्स. आप अपनी भाषा में उसको लिख के रखो और आपने उनके वर्ड्स नहीं यूज किए लेकिन उनके आइडियाज लिए ना, तो आपको वहां पे क्या करना पड़ता है, ओरिजिनल सोर्स को अपने अपने भाषा में लिखने के बावजूद आपको आपने जहां से वो लिया है उसका रेफरेंस देना आवश्यक होता है. पैराफ्रेजिंग का मतलब होता है कि अपनी भाषा में लिखना. उसके लिए आप थिजोरस का यूज कर सकते हो, जहाँ पे आपको कुछ टेक्निकल वर्ड्स के लिए ब्रॉडर वर्ड्स, नैरोअर वर्ड्स, रिलेटेड वर्ड्स एक जगह मिल जाते हैं. जैसे कि मैंने कहा कि आइडियाज, अगर आप किसी के आइडिया कॉपी करते हो तो भी आपको एक्नॉलेज करना आवश्यक है. आप कहेंगे कि मैंने पढ़ा है लेकिन लेकिन मैंने उनके शब्द इस्तेमाल नहीं किए, लेकिन आपने आइडिया तो बोरो किया, किया कि नहीं,
आपको एक्नोलेज करना है ऑथरशिप, सेकेंडरी सोर्सेस एंड सेल्फ प्लेजरिज्म। इस सेल्फ प्लेजरिज्म के बारे में भी मैं आपको डिटेल में बताने जा रही हूँ। जैसे कैसे होता है, जैसे आपका थीसिस है, थीसिस में से एक पेपर निकला, वो पेपर में से दो टेबल आपके दूसरे और पेपर में रिपीट हो गए, उसमें नए वाले पेपर से और एक दो टेबल तीसरे पेपर में रिपीट हो गए। तो जब आप खुद का ही डेटा उठाते हो पहले पेपर से दूसरे पेपर में, तो आपको ट्रांसपेरेंसी रखना है, सेल्फ खुद को साइटेशन देना है, ऐसा यूजीसी कहती है। देखिए ये जो है डायरेक्ट प्लेजरिज्म, कंट्रोल ए कंट्रोल सी कंट्रोल बी, कभी भी ये प्लेजरिज्म के बीच में जाओ मत। इट इज अ वेरी डेंजरस टाइप ऑफ प्लेजरिज्म और इसकी पनिशमेंट्स बहुत ही भयंकर होती है। ये पैचवर्क प्लेजरिज्म मैंने कहा, इसमें क्या होता है, वो जो ऑथर होता है जो प्लेजराइज करता है, वो फ्रेजेस एंड क्लॉजेस ओरिजिनल सोर्स से बोरो करता है और वो अपने खुद के राइटिंग में उसको वीव कर देता है। वो जो बाहर से फ्रेजेस एंड क्लॉजेस लिए उसको कोटिंग कोटेशन मार्क्स भी नहीं डालता और जहाँ से लिया वो सोर्स को साइट भी नहीं करता। तो वो होता है पैचवर्क, दैट इज मोज़ेक प्लेजरिज्म। पैराफ्रेजिंग के लिए मैंने कहा, देखिए पैराफ्रेजिंग बहुत इफेक्टिव होना चाहिए तभी वो अलाउड है, अदरवाइज उसको भी प्लेजरिज्म में इंक्लूड कर सकते। देखिए सेल्फ प्लेजरिज्म का भी मैंने आपको बताया, लेकिन ड्यूरिंग लॉकडाउन यूजीसी ने एक पब्लिक नोटिस निकाली थी, दैट इज 28 अप्रैल 2020 रिगार्डिंग दिस प्लेजरिज्म। देखिए मैंने स्टार्टिंग में आपको कहा था कि कोप गाइडलाइंस यूजीसी फॉलो कर रही है, पे ज्यादा ध्यान देना चाहिए व्हेन यू आर एक्टिव इन रिसर्च प्रोसेस, राइट। अभी यूजीसी की पब्लिक नोटिस 2020 की क्या कहती है, रिप्रोडक्शन इन पार्ट और होल ऑफ वंस प्रीवियसली पब्लिश्ड वर्क विदाउट एडिक्वेट साइटेशन एंड प्रॉपर एक्नॉलेजमेंट एंड क्लेमिंग द मोस्ट रिसेंट वर्क एज न्यू एंड ओरिजिनल फॉर एनी एकेडमिक एडवांटेज अमाउंट्स टू टेक्स्ट रिसाइकलिंग। यानी यूजीसी ने सेल्फ प्लेजरिज्म को टेक्निकल वर्ड यूज किया है, टेक्स्ट रिसाइकलिंग, और वो कहते हैं ये टेक्स्ट रिसाइकलिंग अगर आपके काम में है तो आपको कोई भी एकेडमिक एडवांटेज उस चीज का नहीं मिलेगा, इट इज नॉट एक्सेप्टेबल। यानी आप आपके पुराने पेपर से कुछ चीजें लेते हो और वो पुराना पेपर को आप, मेरा ही काम है क्यों उसको ये देना साइटेशन देना, ऐसे करके आप उसको छोड़ देते हो और ये जो नए काम है उसको ओरिजिनल बताते हो, एकदम न्यू कोरा कर करी, तो वो केस होता है सेल्फ प्लेजरिज्म। यूजीसी ने फर्दर कहा है कि टेस्ट रिसाइकलिंग इंक्लूड्स रिपब्लिशिंग द पेपर विदाउट साइटेशन। मतलब एक पेपर आपका, देखिए कभी कभी ऐसा होता है, एक पेपर है कॉन्फ्रेंस वॉल्यूम में आ गया, कॉन्फ्रेंस वॉल्यूम का पेपर आपने जर्नल में भेज दिया, जर्नल का पेपर फिर वही पेपर आपने एक चैप्टर इन अ बुक के लिए भेज दिया, और आपने वो पहले कॉन्फ्रेंस में पब्लिश हुआ है उसके पहले जर्नल में आया है, ये चीजों को छुपाया, दैट इज सेल्फ टेक्स्ट रिसाइकलिंग, सेल्फ प्लेजरिज्म। पब्लिशिंग स्मॉल वर्क फ्रॉम लॉन्गर एंड प्रीवियस वर्क विदाउट साइटेशन। देखिए आपका एक बहुत बड़ा काम है उसमें से आपने छोटा सा पार्ट उठाया और विदाउट साइटेशन आपने उसको पब्लिश किया सेपरेटली, दैट इज आल्सो सेल्फ प्लेजरिज्म। रीयूजिंग द डेटा, देखिए आपने एक पेपर में एक डेटा यूज किया, दूसरे पेपर में वही डेटा यूज किया, लेकिन आपने ये नहीं बताया कि ये डेटा हमारा ऑलरेडी पब्लिश्ड है, दैट इज सेल्फ प्लेजरिज्म। देन ब्रेकिंग अप लॉन्गर स्टडी इन स्मॉलर सेक्शंस एंड पब्लिशिंग एज अ न्यू विदाउट साइटेशन, ये भी गलत है। ओके, पैराफ्रेजिंग अ प्रीवियस वर्क विदाउट ड्यू साइटेशंस, आप शब्दों में बदल करके फिर से वही लिख रहे हो तो, और साइटेशन नहीं देते प्रीवियसली पब्लिश्ड वर्क का, दैट इज सेल्फ साइट। देखिए व्हाट यूजीसी हैज डन रिगार्डिंग कर्बिंग ऑफ प्लेजरिज्म इन इंडियन हायर एजुकेशन सिस्टम,
ने 1 जून 2009 को मिनिमम स्टैंडर्ड्स फॉर प्रोसीजर फॉर अवार्ड ऑफ पीएचडी डिग्री एंड एमफिल डिग्री इशू की, और सब यूनिवर्सिटीज को उन्होंने इंस्ट्रक्ट किया कि हर यूनिवर्सिटी ने अपनी एक एंटी प्लेजरिज्म पॉलिसी बनानी चाहिए। और एक चीज उन्होंने किया, शोध गंगा का निर्माण किया और पूरे थीसिस एमफिल के थीसिस शोध गंगा में अपलोड करने के पहले उसका प्लेजरिज्म चेक करना है। ये दो इम्पोर्टेंट इनिशिएटिव्स 2009 में यूजीसी ने लिए, और वो इनिशिएटिव्स के तहत ये शोध गंगा का पोर्टल आया, आप देख सकते हो। थीसिस पूरे अपलोड होते गए यहाँ पे फॉर द कॉज ऑफ ट्रांसपेरेंसी आफ्टर चेकिंग विद प्लेजरिज्म। देखिए 2014 में इंफ्लिपनेट जो यूजीसी की ऑटोनॉमस बॉडी है, उन्होंने आइथेंटिकेट और टर्निटी ये दो कमर्शियल सॉफ्टवेयर 110 यूनिवर्सिटीज को दिए। जैसे जो शोध गंगा का एमओयू साइन करता था उसको ये मिलते थे पहले, लेकिन 15-16 में उन्होंने आइथेंटिक और टर्निटी पे ये कर दिया, उन्होंने बंद कर दिया और गुरुकुंड नाम का सॉफ्टवेयर देना शुरू कर दिया। 135 यूनिवर्सिटीज को 2015-16 में उन्होंने एक्सेस दिया होगा। और जो मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था शोध शुद्धि, तो उन्होंने 1000 हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स को गुरुकुंड का एक्सेस दिया और शोध शुद्धि को लॉन्च किया। दिस इज शोध शुद्धि ऑनलाइन सर्विस बाय गुरुकुल फॉर प्लेजरिज्म चेक। अभी आप सबको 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 टीचर्स हो, स्टूडेंट्स हो, रिसर्च स्कॉलर्स हो, सबके लिए ये यूजीसी का नोटिफिकेशन अत्यंत महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन है जो रिलीज हुआ 23 जुलाई 2018, द मोस्ट लेटेस्ट यूजीसी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग दिस अकेडमिक इंटीग्रिटी। उन्होंने अभी नाम दिया प्रमोशन ऑफ अकेडमिक इंटीग्रिटी एंड प्रिवेंशन ऑफ प्लेजरिज्म इन हायर एजुकेशन। अभी इसमें उन्होंने ये डॉक्यूमेंट में 6 नंबर का एक क्लॉज है, 6 नंबर का, उसमें कर्बिंग प्लेजरिज्म तो क्या क्या स्टेप्स लेने हैं हर इंस्टीट्यूशन में, वो उन्होंने ये 6 पॉइंट में डिटेल में बताया है। यूजीसी क्या कहती है, कहती है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट शैल डिक्लेयर एंड इंप्लीमेंट द टेक्नोलॉजी बेस्ड मैकेनिज्म यूजिंग एप्रोप्रिएट सॉफ्टवेयर सो एज टू इंश्योर दैट डॉक्यूमेंट सच एज थीसिस डिसर्टेशंस पब्लिकेशंस और एनी अदर सच डॉक्यूमेंट आर फ्री ऑफ प्लेजरिज्म एट द टाइम ऑफ सबमिशन। कहते हैं रिसर्च रिपोर्ट रहने दो, थीसिस रहने दो, डिसर्टेशन रहने दो, या आपका रिसर्च पब्लिकेशन रहने दो, वो गुरुकुंड सॉफ्टवेयर में अभी लेटेस्ट गुरुकुंड है सॉफ्टवेयर में चेक होके ही आगे जाना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो गुरुकुंड सॉफ्टवेयर है जो यूजीसी आपको दे रही है उसका एक्सेस यूनिवर्सिटी ने, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन ने स्टूडेंट फैकल्टी रिसर्चर और स्टाफ को प्रोवाइड करना चाहिए। ये दूसरा पॉइंट यूजीसी यूनिवर्सिटी को देंगे और यूनिवर्सिटी इन सबको उनके पासवर्ड्स देंगे। फिर तीसरा उन्होंने कहा कि जब भी कोई स्टूडेंट थीसिस या डिसर्टेशन और कोई रिसर्च रिपोर्ट सबमिट करता है तो उससे एक अंडरटेकिंग लिया जाना चाहिए कि ये डॉक्यूमेंट उसने खुद ने बनाया है और उसका ओरिजिनल वर्क है और उसमें प्लेजरिज्म नहीं है, ये अंडरटेकिंग स्टूडेंट देगा। ठीक है, इसके बाद में अंडरटेकिंग सारी और एक यस प्रेजेंटेशन पार्टिसिपेंट्स, मैडम तुमचा आवाज मध्यात ब्रेक होत होता, आप तुम्हाला येतोय का पार्टिसिपेंट्स आवाज?
नहीं मैडम नहीं मैडम, नहीं आ रहा मैडम। नहीं। हाँ मैं अभी बिल्कुल मीटिंग में थी, मैं अभी आके देखा तो मुझे आवाज नहीं आ रहा था। कहाँ से नहीं आ रहा था मैडम को थोड़ा सा बताइए। सेकंड बी पॉइंट के बाद सेकंड ये पॉइंट के बाद, बी पॉइंट के बाद, बी और सी मैडम। हाँ सी। यस मैम, यस मैम। मैम डी पॉइंट तक सुना ही आया मैम, द अंडरटेकिंग शैल इंक्लूड द फाइल, यहाँ सी तक आया सी मैम। सी से मैं थोड़ा फिर आई से हूँ। बताती हूँ, अभी आ रहा है मेरा आवाज? ओ यस मैडम मैम। आता ये तो है। ओके मतलब बीच बीच में ब्रेक होता है। ये जो नोटिफिकेशन है 23 जुलाई 2018 का, उसमें पॉइंट नंबर 6 आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है जानना, हाउ टू कर्ब द प्लेजरिज्म। तो उसके लिए यूजीसी ने कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स बताए हैं। उन्होंने कहा है कि जो भी थीसिस डिसर्टेशन रिसर्च पेपर और रिसर्च रिपोर्ट होता है, तो वो आपको टेक्नोलॉजी बेस्ड मैकेनिज्म दैट इज उर्कुन सॉफ्टवेयर का एक्सेस यूजीसी देती है, तो उसमें चेक करके उसको फ्री ऑफ प्लेजरिज्म करना चाहिए बिफोर सबमिशन। दूसरा उन्होंने कहा कि ये जो सॉफ्टवेयर है उसका एक्सेस जो रिसर्च वर्क में एंगेज्ड है, स्टूडेंट, फैकल्टी, रिसर्चर और स्टाफ सबको देना चाहिए इंडिविजुअल उसका एक्सेस। फिर तीसरा उन्होंने कहा कि स्टूडेंट ने एक सर्टिफिकेट देना चाहिए कि जो भी उसने लिखा है वो काम उसने खुद ने किया है, उसका वो ओरिजिनल वर्क है, एंड इट इज फ्री फ्रॉम प्लेजरिज्म, एंड इट इज फ्री फ्रॉम प्लेजरिज्म। उसके बाद में चौथा पॉइंट उन्होंने दिया है कि जैसे आप डिक्लेरेशन दोगे, दूसरा सर्टिफिकेट दोगे गाइड का, वैसे ही स्टूडेंट ने एक अंडरटेकिंग देना चाहिए कि मैंने इस वर्क को प्लेजरिज्म डिटेक्टिंग टूल के हिसाब से चेक किया है और इसमें प्लेजरिज्म नहीं है। उसके बाद में यूजीसी ने यह भी कहा है कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट में एंटी प्लेजरिज्म पॉलिसी बनानी चाहिए, उसमें उनकी सब बॉडीज, स्टैट्यूटरी बॉडीज और अथॉरिटीज मिलके ये पॉलिसी बनाना चाहिए, और ये अप्रूव्ड पॉलिसी जो है उसका लिंक होम पेज पे देना चाहिए, उनकी वेबसाइट के होम पेज पे वो लिंक देना चाहिए एंटी प्लेजरिज्म पॉलिसी का। उसके बाद में उन्होंने कहा कि केवल स्टूडेंट ही रिस्पॉन्सिबल नहीं है, उनका सुपरवाइजर भी प्लेजरिज्म के लिए इक्वली रिस्पॉन्सिबल है, तो प्रत्येक सुपरवाइजर ने एक सर्टिफिकेट दिलो पाहिजे कि माझ्या स्टूडेंट ने केलेलं काम त्याचं ओरिजिनल आहे आणि ते प्लेजरिज्म फ्री आहे, हे सुपरवाइजर ने लिहून द्यायला पाहिजे। नंतर आपका डिग्री जब अवॉर्ड हो जाता है, तो अवॉर्ड होने के बाद में आपके थीसिस की सॉफ्ट कॉपी इंप्लीमेंट को भेजनी चाहिए शोध गंगा में अपलोड करने के लिए, ठीक है। और हर एक इंस्टीट्यूट ने अपनी इंस्टीट्यूशन रिपोजिटरी भी बनानी चाहिए और उसमें उनके फैकल्टी के डिसर्टेशन, थीसिस और पेपर पब्लिकेशंस को अपलोड करके ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करनी चाहिए। तो इतने पॉइंट्स उन्होंने दिए हैं, राइट, और हर पॉइंट इम्पोर्टेंट होता है। अभी देखिए, उन्होंने ये नोटिफिकेशन के तहत प्लेजरिज्म ये शब्द यूज ना करते हुए सिमिलरिटी चेक, मतलब आपका कितना लिखा हुआ मैटर किसी और से सिमिलर है, तो उन्होंने प्लेजरिज्म ये शब्द को अवॉइड करके उन्होंने शब्द लिया है सिमिलरिटी चेक। और उन्होंने कहा कि सिमिलरिटी चेक करते वक्त देखिए, आप आपका काम, आपका थीसिस यूनिवर्सिटी में जाके दोगे उर्कुन रिपोर्ट निकालने के लिए, अभी वहां पे बैठा क्लर्क होगा, वो क्या करेगा, आपका सॉफ्ट कॉपी उर्कुन में अपलोड करेगा और मैकेनिकल रिपोर्ट आपको जनरेट करके देगा। लेकिन मैकेनिकल रिपोर्ट में अगर आपके 40% आते हैं, तो आपको और आपके गाइड को उसके साथ में बैठना पड़ेगा और कुछ चीजों को एक्सक्लूड करना पड़ेगा, जैसे ऑल द कोटेड वर्क रिप्रोड्यूस्ड विद ऑल नेसेसरी परमिशन और एट्रीब्यूशन। सपोज एक कॉपीराइट वर्क में से आपने एक इमेज ली है, तो अगर आपने परमिशन भी लिया है और उसको एक्नॉलेज भी किया है, वो डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास में है, तो वो दिखा के आप वो कोटेड वर्क्स को
एक्सक्लूड कर सकते हो सिमिलैरिटी चेक से, जहाँ पे परमिशन की आवश्यकता नहीं है और आपने स्मॉल पोर्शंस लिए हैं और प्रॉपर एक्नॉलेज किए हैं, तो आप दोनों बैठ के उसको भी ऑफ कर सकते हो। फिर आपके थीसिस के रेफरेंसेस पार्ट, बिब्लियोग्राफी पार्ट, टेबल ऑफ कंटेंट, प्रीफेस, एक्नॉलेजमेंट, ये सब चीज़ें को एक्सक्लूड करना चाहिए आप, ठीक है। जैसे आप स्टैंडर्ड लॉज, जेनेरिक टर्म्स, स्टैंडर्ड सिंबल्स, स्टैंडर्ड इक्वेशंस यूज कर रहे हो, तो उसको भी आपने एक्सक्लूड करना है सिमिलैरिटी चेक करते वक्त। तो ये काम करने के लिए केवल मैकेनिकल रिपोर्ट आपका काम नहीं आएगा, आपको और आपके गाइड को वो पर्सन के साथ में बैठ के इसको एक्सक्लूड करो, इसको एक्सक्लूड करो, ये कॉमन नॉलेज है, क्योंकि वहाँ बैठा आदमी सब सब्जेक्ट नहीं जानता है। आपको पता होता है कि अरे ये हमारे इसमें कॉमन नॉलेज है, यानी सबको पता है, राइट। तो उसको रेफरेंस देने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे करके आप वो बैचेस को एक्सक्लूड कर सकते हो वाइल सिमिलैरिटी चेक। अभी ये नोटिफिकेशन द्वारा ये भी कहा गया है कि अगर कोई केस सामने आती है, कोई कंप्लेंट आती है कि इनके काम में प्लेजरिज्म है, तो उसको कैसे टैकल करना, तो उसके लिए उनको एक डिपार्टमेंटल एकेडमिक इंटीग्रिटी पैनल बनाने के लिए बोला है, जिसमें हेड ऑफ द डिपार्टमेंट चेयरमैन होगा, एक सब्जेक्ट एक्सपर्ट होगा, एक आईटी एक्सपर्ट होगा, राइट। वैसे ही एक इंस्टीट्यूशन लेवल पे, यानी यूनिवर्सिटी लेवल पे इंस्टीट्यूशनल एकेडमिक इंटीग्रिटी पैनल रहेगा, जिसके ऑनरेबल वाइस चांसलर जो है वो अध्यक्ष रहेंगे, दो सब्जेक्ट एक्सपर्ट रहेंगे, दो आईटी वाले लोग रहेंगे। तो इस प्रकार से ये बनेगा। सबसे पहले यहाँ पे इंक्वायरी कंडक्ट होगी और ये रिपोर्ट यहाँ इनको भेजेंगे, फिर ये लोग डिसीजन लेंगे। तो ऐसे सिस्टम्स भी उन्होंने टू हैंडल द प्लेजरिज्म कहा है, ओके। और यूजीसी ने ये रेगुलेशन में सबको आह्वान किया है, रिकमेंड किया है कि आपका रिसर्च जो है, द रिसर्च शैल बी बेस्ड ऑन ओरिजिनल आइडियाज विच शैल इंक्लूड एब्स्ट्रैक्ट समरी हाइपोथेसिस ऑब्जर्वेशन रिजल्ट्स एंड रिकमेंडेशंस ओनली एंड शैल नॉट हैव एनी सिमिलैरिटीज। यानी उन्होंने टू द पॉइंट बनाने के लिए बताया, आपको अभी पेजेस नहीं भरने हैं, मोटा मोटा थीसिस नहीं बनाना है, टू द पॉइंट, जितना कम लिखोगे उतना अच्छा रहता है। तो आपका टॉपिक बराबर डिफाइन करो, बराबर डेटा कलेक्ट करो, बराबर जहाँ पे जो लिखना है वही लिखो, ठीक है। और डिग्री ऑफ सिमिलैरिटी और लेवल ऑफ पेनल्टीज ये भी उन्होंने ये नोटिफिकेशन में दिया है। अभी नेक्स्ट दो स्लाइड्स जो है बहुत इम्पोर्टेंट स्लाइड्स है, आप उसका फोटो निकाल सकते हो। देखिए ये 2018 का जो नोटिफिकेशन है उसमें उन्होंने पनिशमेंट्स बताई है। यानी आपने सिमिलैरिटी चेक कर लिया तो अगर सिमिलैरिटी 10% के बिलो आती है थीसिस और डिसर्टेशंस के लिए, तो वो थीसिस सबमिशन के लिए हाँ बोला जाएगा, दैट इज लेवल जीरो, यहाँ पे कोई पेनल्टी नहीं रहेगी। लेकिन सिमिलैरिटी यानी प्लेजरिज्म का रेशियो मोर देन 10% बट लेस देन 40% है, तो स्टूडेंट को थीसिस वापस दिया जाएगा एंड स्टूडेंट विल हैव टू रीसबमिट द वर्क विद इन 6 मंथ्स। उसको 6 महीने में वो प्लेजरिज्म कम करके 6 महीने के अंदर वापस सबमिट करना पड़ेगा। लेवल टू क्या होता है, अगर आपके थीसिस में 40-60% रिपोर्ट आया प्लेजरिज्म का सिमिलैरिटी चेक, तो स्टूडेंट विल नॉट बी अलाउड टू रीसबमिट द वर्क फॉर 1 ईयर। फिर आपका थीसिस आपको वापस दे दिया जाएगा और 1 साल के बाद ठीक करके लाओ कहा जाएगा, आपको रीसबमिट नहीं करने देंगे 1 साल तक। और सिमिलैरिटी चेक में मोर देन 60% आया तो आपका PhD का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो सकता है, राइट। तो दीज आर एक्चुअली द पेनल्टीज। और अगर आपका रिसर्च पब्लिकेशन है, पेपर है, तो उसमें अगर 10% से बिलो सिमिलैरिटी है तो आप आराम से उसको सबमिट कर सकते हो, कोई पेनल्टी नहीं। लेकिन 10-40% के बीच में अगर है तो आपको उस पेपर को रिमूव करना पड़ेगा,
42-60% के बीच में है तो थ्री टायर पेनल्टी है, ऑथर को तो पेपर विड्रॉ करना ही पड़ेगा। दूसरा, उसको एक एनुअल इंक्रीमेंट नहीं दिया जाएगा वो अगर जॉब पे है तो। और तीसरा पेनल्टी है इसके लिए, ऑथर विल नॉट सुपरवाइज एनी न्यू स्टूडेंट्स फॉर मास्टर्स एमफिल पीएचडी फॉर 2 इयर्स। यानी उसको सुपरवाइज, अगर वो गाइड भी है और उसने उसके पेपर में 40-60% तक सिमिलरिटी पाई गई तो वो 2 साल तक बाहर हो जाएगा, वो कोई भी नया स्टूडेंट नहीं ले पाएगा मास्टर्स एमफिल एंड पीएचडी के लिए गाइडेंस के लिए। फिर लेवल 3 का है, इफ इट इज मोर देन 60% तो ऑथर विल हैव टू विथड्रॉ द मैन्युस्क्रिप्ट, ऑथर विल नॉट बी गिवन 2 एनुअल इंक्रीमेंट्स एंड द ऑथर विल नॉट सुपरवाइज एनी न्यू स्टूडेंट फॉर मास्टर्स एमफिल एंड पीएचडी फॉर 3 इयर्स। देखिए ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव जो है वो यूजीसी ने इम्प्लीमेंट किया है और आपको सबको ये चीज पता होना बहुत आवश्यक है। नाउ बेसिक क्वेश्चन इज व्हाई डू पीपल प्लेजराइज, हम क्यों प्लेजराइज करते हैं? एक तो इग्नोरेंस है, दूसरा लैक ऑफ नॉलेज ऑन एथिक्स है, हमारे राइटिंग स्किल्स पुअर है, आजकल का जमाना एम्बिशियस फियर्स कॉम्पिटिशन है, एक दूसरे के आगे जाना, ज्यादा मार्क्स लेना, कभी कभी हमारे सीनियर लोग सताते बहुत है, जैसे आपके गाइड का प्रेशर होगा, 2 पेपर कढ़ाए चाहे प्रेशर फ्रॉम सीनियर्स, पब्लिश और पेरिश सिस्टम। और आजकल क्या है, इंस्टेंट का जमाना है, लाइफ हैज बिकम वेरी फास्ट। और पहले की सिचुएशन क्या थी कि प्लेजरिज्म पकड़ा जाना मुश्किल था और एक्शन भी स्लिम होती थी उसके ऊपर में, लेकिन अभी ऐसा नहीं है, अभी इतने पावरफुल सॉफ्टवेयर आ गए हैं कि प्लेजरिज्म पकड़ा जाता है। और डिजिटाइजेशन का काम बहुत फास्ट होने की वजह से आपके प्रिंट डॉक्यूमेंट सभी डिजिटाइज हो रहे हैं, तो उसकी वजह से भी जो पकड़ा जाना है वो काम इजी हो गया। अवॉइड कैसे करना, तो ऑनेस्ट रहो, आपने कहीं से कुछ लिया है तो उसको प्रॉपरली एक्नॉलेज करो, ये सबसे बड़ी चीज़ है। अगर आप किसी के फ्रेजेस लेते हो, जैसे स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ऐसे कुछ चीज़ें हैं, विधान है, स्टेटमेंट्स है, डेफिनेशंस है, ऑलवेज यूज डबल कोट्स, पैराफ्रेजिंग करो और साइट करो, इससे भी आप बच सकते हो प्लेजरिज्म। बेसिकली ओरिजिनल आइडियाज पे ही काम करो और ऑलवेज यूज प्लेजरिज्म चेकर्स। सर आपका कोई भी काम है उसको सबसे पहले प्लेजरिज्म चेक करना आवश्यक होता है। अभी देखिए ये उर्कुन का एक रिपोर्ट है, देखिए मैंने मेरे अकाउंट से ही निकाली हूँ, ये मेरे स्टूडेंट का चैप्टर 3 है, उसमें 28% सिमिलरिटी पाई गई। अभी नेचुरली वो हमको कम करनी है, राइट, को 10 के अंदर लाना है, तो हमें उस पर और काम करना पड़ेगा। दिस इज उर्कुन रिपोर्ट। देखिए जैसे शॉर्टकट से तो आप कोटेशन मार्क्स डाल सकते हो, लेकिन एंटायर पैसेजेस अगर है आपके पास में, जैसे लॉ के अगर रहे तो उनको ना केसेस डिफाइन करनी पड़ती है, वो वैसे के वैसे जजमेंट्स वैसे के वैसे देने पड़ते, तो ऐसे आप क्या करो, एक इंडेंट राइट से एक इंडेंट लेफ्ट से वो मैटर को अंदर कर दो, अगर आप 12 का पॉइंट यूज कर रहे हो तो वो मैटर को 10 का करके चालीस कर दो और नीचे रेफरेंस लिख दो कि आपने वो कहाँ से उठाया है, तो पढ़ने वाला जो है उसको तुरंत ध्यान में आएगा कि ये मैटर जो है वो रेफरेंस के लिए दिया है और दिस शुड बी एक्सक्लूडेड फ्रॉम सिमिलरिटी चेकिंग, क्योंकि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे उद्देश्य है ये रेडी रेफरेंस, यहाँ पे प्लेजरिज्म करने का उद्देश्य नहीं है। और जैसे कि मैंने आपको कहा, कोप डॉक्यूमेंट जिंदगी में एक बार, आपका ये जो रिसर्च प्रोसेस है उसमें कोप डॉक्यूमेंट एक बार जरूर करो, कोप 1999। ये देखिए ये उसका होम पेज है, कोप 1999, इट स्टैंड्स फॉर कमिटी ऑन पब्लिकेशन एथिक्स यूके, और आप यहाँ पे देख सकते हो ये सब उन्होंने ये दिए हुए हैं दिए हुए और केसेस को डिस्क्राइब किया है, उन्होंने केसेस को डिस्क्राइब किया है। और यहाँ पे आप देखेंगे, मैं
मैंने प्लेजरिज्म कीवर्ड डाला तो यहाँ पे टेक्स्ट रिसाइकलिंग गाइडलाइंस। देखिए ये गोप पे आधारित टेक्स्ट रिसाइकलिंग फॉर सेल्फ प्लेजरिज्म ये शब्द यूजीसी ने अपने नोटिफिकेशन में डाला है। उसके बाद में ये टेक्स्ट रिसाइकलिंग के पूरे गाइडलाइंस को के आपको यहाँ से मिल जाएंगे। देन रिट्रैक्शन गाइडलाइंस, देन कोऑपरेशन बिटवीन रिसर्च इंस्टीट्यूशन एंड जर्नल, देन शॉर्ट गाइड एथिकल एडिटिंग, देन प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रांसपेरेंसी एंड बेस्ट प्रैक्टिस। ओके ये सब यहाँ पे आपको मिलेंगे। इस प्रकार से फ्लो चार्ट्स भी मिलेंगे इसमें, ऑथरशिप एंड कंट्रीब्यूटरशिप, देन डेटा एंड रिप्रोड्यूसिबिलिटी, एथिकल ओवरसाइट, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, ऐसे लिंक्स में भी आपको पूरा फ्लो चार्ट्स के हिसाब से वो समझाएंगे। ठीक है, ये केसेस है जो ऑलरेडी हैपन हो चुके हैं, केस स्टडीज यहाँ पे उन्होंने दिए है, जैसे द केस ऑफ एक्सटेंसिव प्लेजरिज्म, देन डबल प्लेजरिज्म, सस्पेक्टेड प्लेजरिज्म, एक्सटेंसिव डबल सस्पेक्टेड प्लेजरिज्म। और ये फ्लो चार्ट्स जो मैंने कहा ना, इस प्रकार से उन्होंने अच्छे से फ्लो चार्ट्स बना के हमको हर एथिकल चीज के बारे में बताया है। सो कोप डॉक्यूमेंट पब्लिकेशन ethics.org में आपको मिलेगा। अभी एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटक बताने जा रही हूँ रिसर्च एथिक्स का, दैट इज रिट्रैक्शन। और कोप डॉक्यूमेंट में ये देखिए, ये 12 पेजेस के रिट्रैक्शन गाइडलाइंस आपको मिलते हैं। रिट्रैक्शन का मतलब क्या है आप समझ लीजिए पहले। रिट्रैक्शन जो एग्जिस्टिंग लिटरेचर है उसको करेक्ट करने के लिए एक मैकेनिज्म है। रिट्रैक्शन का मतलब ये नहीं होता कि टू पनिश द ऑथर, ये नहीं होता। देखिए कभी कभी क्या होता है, मैं आपको एक चीज बताती हूँ। आपका पेपर बहुत अच्छे जर्नल में पब्लिश हो जाता है, जब वो लोगों तक पहुंचता है तब लोगों उसके ऊपर ऑब्जेक्शन लेते हैं, अरे ये गलत है, ये गलत है, इसने डाटा फैब्रिकेट किया है। तो पब्लिश होने के बाद में अगर पब्लिशर को कोई कंप्लेंट आती है उस पेपर की, और पब्लिशर उसकी छानबीन करने के बाद में वो सही निकलती है, तो आपका पेपर पब्लिशर पब्लिकेशन स्टेटस से निकाल देता है और उसके ऊपर लिख के आता है रिट्रैक्टेड पेपर। दैट मींस ये पेपर में कुछ तो भी डेटा गलत है, इस पेपर में प्लेजरिज्म है, इस पेपर में एरर्स है, इस पेपर में मिस्टेक्स है, और इस पेपर में रिसर्च मिसकंडक्ट है, ऐसा उसका अर्थ होता है। तो वो पेपर रिट्रैक्ट करने का जो अधिकार है पब्लिशर को, एडिटोरियल बोर्ड को, उसका एक ऑनेस्ट है कि आगे की जनरेशन तक एरोनियस डाटा नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल ऑथेंटिक डाटा जाना चाहिए, इंटीग्रेटेड डाटा जाना चाहिए, इंटीग्रिटी विश्वसनीयता होनी चाहिए, इसीलिए वो पेपर को रिट्रैक्ट करते हैं। तो ये रिट्रैक्शन मैकेनिज्म भी रिसर्च एथिक का है। और आप गूगल में जाके रिट्रैक्शन डेटाबेस टाइप करेंगे तो आपको इस प्रकार का एक डेटाबेस मिलेगा। और आपको पता है बहुत अच्छे अच्छे पब्लिशर्स, वर्ल्ड वाइड पब्लिशर्स के जर्नल में से पेपर रिट्रैक्ट हुए हैं, स्पेसिफिकली साइंसेस के। देखिए मैंने यहाँ पे फूड साइंस लिया रिट्रैक्शन डेटाबेस में एज अ सब्जेक्ट, तो फूड साइंस में 109 पेपर जो है वो रिट्रैक्टेड है पबमेड में से। और देखिए ये एल्सवेयर का जर्नल है, ये विले का जर्नल है, ये अगेन एल्सवेयर का है, यानी अच्छे अच्छे पब्लिशर्स के पेपर्स रिट्रैक्ट हुए हैं, राइट। अभी यहाँ पे देखिए फूड साइंस इंडिया को क्लिक किया मैंने, कंट्री इंडिया, तो वो 109 में से 12 इंडिया से पब्लिश्ड है। ये देखिए स्प्रिंजर, टेलर एंड फ्रांसिस स्प्रिंजर, यानी बहुत वर्ल्ड वाइड क्लासिक ये पब्लिशर्स है, लेकिन उनसे भी गलती हो गई और पेपर पब्लिश होने के बाद में ऑन कंप्लेंट्स उसको रिट्रैक्ट किया गया। अभी यहाँ पे देखिए केवल इंडिया से कितने पेपर्स रिट्रैक्टेड है, तो 1237 इंडिया से पब्लिश्ड पेपर्स जो है पबमेड डेटाबेस में रिट्रैक्टेड स्टेज में है। देखिए यहाँ पे मैंने एल्सवेयर लिया, तो एल्सवेयर ने 3184 पेपर्स को रिट्रैक्ट किया है। रिट्रैक्शन के कारण कौन से,
ब्रीच ऑफ पॉलिसी बाय ऑथर, ब्रीच ऑफ पॉलिसी बाय थर्ड पार्टी, देन साइट्स प्राइड रिट्रैक्टेड वर्क। अभी देखिए ये बहुत इम्पोर्टेंट काम है। अभी आपको आप जो भी पेपर साइट करते हो आपके पेपर में जिसका साइटेशन देते हो, तो आपको एक चीज ध्यान में रखना चाहिए कि रिट्रैक्टेड जो पेपर का स्टेटस है उसका साइटेशन नहीं देना चाहिए। उसका अगर आपने साइटेशन दिया दैट मीन्स आपने गलत डेटा लिया है, रिट्रैक्टेड पेपर में से लिया है, तो आपका पेपर भी रिट्रैक्ट हो जाएगा। ओके, देन कंप्लेंट्स अबाउट ऑथर, कंप्लेंट्स अबाउट कंपनी, देन कंसर्न्स इश्यूज अबाउट ऑथरशिप, अबाउट डेटा, अबाउट इमेज, देन यू कैन सी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, कॉपीराइट क्लेम्स, देन क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स, उसके बाद में आप देख सकते हो डुप्लीकेशन ऑफ डेटा, इमेज, टेक्स्ट, एरर बाय जर्नल, पब्लिशर, थर्ड पार्टी, एरर इन एनालिसिस, एरर इन डेटा, एरर इन इमेज, एरर इन मटेरियल, एरर इन मेथड्स, ये सब कारणों पे जो है पेपर रिट्रैक्ट हो सकता है। दैट इज फेक पीयर रिव्यू। देखिए पीयर रिव्यू ठीक से नहीं हुआ तो भी रिट्रैक्ट होता है। फॉल्सिफिकेशन, फैब्रिकेशन ऑफ डेटा, इमेज, रिजल्ट्स, देन फोर्स्ड ऑथरशिप, हॉक्स पेपर, देन घोस्ट ऑथर, देन आप देख सकते हो यहाँ पे मैनिपुलेशन ऑफ इमेजेस, मैनिपुलेशन ऑफ रिजल्ट्स, उसके बाद में मिस कम्युनिकेशन, मिस कंडक्ट, उसके बाद में ऑब्जेक्शन, प्लेजरिज्म ऑफ डेटा, प्लेजरिज्म ऑफ आर्टिकल, प्लेजरिज्म ऑफ इमेज, प्लेजरिज्म ऑफ टेक्स्ट, ये सब चीजें जो है इसके बेसिस में आपका पेपर रिट्रैक्ट हो सकता है। देखिए मैं एक रियल उदाहरण बताती हूँ। एक दूसरे यूनिवर्सिटी से मुझे कॉल आया था कि एक कैंडिडेट है जो बड़ी पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, लेकिन उसका एक पेपर जो एल्सवेयर के जर्नल में पब्लिश हुआ था वो रिट्रैक्टेड स्टेज में दिखा रहा है, तो उसके इंटरव्यू में उसका बैड इफेक्ट आ सकता है। तो सही में कुछ कर सकते हैं क्या? तो ऑब्जेक्शन कैसे था मैं आपको बता दूं। एल्सवेयर के एक जर्नल में एक बहुत बड़े एक्सपर्ट थे, उन्होंने एक इमेज डाली थी, इमेज, ठीक है, और वो इमेज बनाने के लिए उसका फोटोग्राफ लेने के लिए उन्होंने एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया, और वो सॉफ्टवेयर को यूज करके उन्होंने वो इमेज ली और वो इमेज उन्होंने पेपर में पब्लिश की, और वो जो जर्नल था जिसमें वो पब्लिश हुई तो वो कॉपीराइटेड था, और उसके कॉपीराइटेड स्टेटमेंट में लिखा था कि ये जर्नल में जो भी चीज़ें पब्लिश हुई है, ओके, तो उसको बिना ऑथर के परमिशन के आप रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। और ये बंदे ने क्या किया था, वो इमेज कॉपी करके अपने पेपर में डाला और एक्नॉलेज किया, पूरा पूरा एक्नॉलेज किया, लेकिन परमिशन नहीं ऑब्टेन की उसने, तो उस बात की गई। और जस्ट बिकॉज वो ओरिजिनल ऑथर ने कहा कि मैंने इतनी मेहनत करके सॉफ्टवेयर डेवलप करके वो इमेज ली और उसने मेरी परमिशन बिना लिए, हाँ एक्नॉलेज किया, उससे मुझे कोई लेना देना नहीं, लेकिन मेरी परमिशन मेरा ओरिजिनल वर्क को छीना है उसने, तो वो प्लेजरिज्म की केस है। और एल्सवेयर ने भी माना, यस वो ऑब्जेक्शन सही में बहुत सही था, तो उन्होंने वो पेपर को रिट्रैक्ट कर दिया, तो कुछ भी नहीं कर पाए। सो ये सब चीज़ों को बहुत बारीकी से आपको देखना है। जैसे मैंने पुणे यूनिवर्सिटी डाला तो उनके एक दो तीन चार पेपर यहाँ पे दिख रहे हैं जो रिट्रैक्टेड स्टेज में है। ठीक, रिसर्च आर्टिकल्स कितने हैं, तो 12,191। अभी मैंने देखा, देखिए पैंडेमिक सिचुएशन में कोविड के ऊपर में बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए, लेकिन जो गति से वो आर्टिकल पब्लिश हुए, एरोनियस डेटा, डेटा फॉल्सिफिकेशन, डेटा मैनिपुलेशन की वजह से वो रिट्रैक्टेड भी हो गए। तो रिट्रैक्शन वॉच डाटाबेस में मैंने कोरोना वायरस COVID-19 डाला, तो मुझे देखिए इतने सारे पेपर्स आए जो पब्लिश तो हुए लेकिन एट द सेम टाइम रिट्रैक्ट किए गए। एम आई ऑडिबल? यस मैम। तो समझ में आया व्हाट इज रिट्रैक्शन? यस मैम। ये
का वेबसाइट है ना, वो आपको कुछ मॉड्यूल्स उन्होंने ई लर्निंग के भी बनाए हैं, आप देख सकते हो, और उसमें से भी आप काफी मटेरियल ले सकते हो। और ये मॉड्यूल्स के लिए आप रजिस्टर भी कर सकते हो, जैसे इंट्रोडक्शन टू पब्लिकेशन एथिक्स, देन प्लेजरिज्म, रिडंडेंट पब्लिकेशन, रिव्यूअर मिसकंडक्ट। नाउ वन मोर एथिकल पॉइंट होता है, जो होता है कोलैबोरेशन, ठीक है, कोलैबोरेटिव वर्क्स। सो इन सिंपल टर्म्स, कोलैबोरेटिव वर्क इज डिस्ट्रीब्यूटेड वर्क अक्रॉस मेनी इंडिविजुअल्स, इंस्टीट्यूशंस एंड बिजनेसेस। देखिए, कोलैबोरेटिव वर्क्स में बहुत सारे इंडिविजुअल्स, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस, बहुत सारे बिजनेसेस इंक्लूडेड होते हैं। तो इसमें से क्या होता है कि हर एक का एक्सपर्टाइज शेयर होता है, हर एक का एक्सपर्टाइज। जस्ट अ सेकेंड, हाँ, ये जो कोलैबोरेटिव वर्क्स होते हैं तो उसका काम क्या होता है कि हर एक का एक्सपर्टाइज अलग होता है, हर एक का प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का तरीका अलग होता है, और ये सब एक साथ आए तो बहुत बेहतरीन सॉल्यूशंस मिलते हैं, इसीलिए कोलैबोरेशन करते हैं रिसर्च में। लेकिन उसमें भी एथिकल कोलैबोरेशन और अनएथिकल कोलैबोरेशन होता है। अभी उसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। एक क्लास असाइनमेंट दिया दो ऑथर्स है, ए और बी, और वो दोनों ने कहा कि हम मिलकर ये असाइनमेंट पूरा करेंगे। ए ने क्या किया, रिसर्च नोट्स कंपाइल किए। बी ने क्या किया, मेजर फाइंडिंग्स लिखे, ठीक है, और दोनों ने एक दूसरे का डाटा इस्तेमाल करके अपना खुद का ओरिजिनल पेपर लिखा। तो ये ऐसा नहीं होता है कोलैबोरेशन, दिस इज बोथ अनएथिकल कोलैबोरेशन and plagiarism also. Now research misconduct. What is research misconduct? Research misconduct means fabrication, falsification and plagiarism. तो इसमें हमने देखा plagiarism क्या होता है। Research misconduct में और दो चीजें आती है, fabrication and falsification. कौन से stage में research के? Proposing stage में, performance stage में, review stage में और reporting stage में। कहीं पर भी ये चीजें हो सकती है, चार जगह रिसर्च प्रोसेस। अभी देखिए, व्हाट इज फैब्रिकेशन? फैब्रिकेशन, फॉल्सिफिकेशन एंड प्लेजरिज्म आर एक्चुअली थ्री कार्डिनल सिंस इन रिसर्च मिसकंडक्ट। व्हाट फैब्रिकेशन इज? फैब्रिकेशन का मतलब होता है कंस्ट्रक्शन, एडिशन ऑफ डेटा, ऑब्जर्वेशंस and characterizations that never occurred in the gathering of data or running experiments, means false addition of data. अगर आपको वो डेटा मिला भी नहीं तो भी आपने फॉल्स डेटा डाला, और आपने ऐसा डेटा डाला कि जो एक्सपेरिमेंट्स में आपको मिला ही नहीं है, आपने उसको फैब्रिकेट किया है, right? That is called as fabrication. And what is falsification? फॉल्सिफिकेशन का मतलब है आपने हाइपोथेसिस अज्यूम किया और उसको प्रूव करने के लिए आप कुछ रिसर्च रिजल्ट्स को चेंज करते हो, कुछ रिसर्च रिजल्ट्स को वोमिट करते हो, है ना, आपके क्लेम्स, आपके हाइपोथेसिस, आपके ऑब्जेक्टिव्स को प्रूव करते हो। सो दैट इज कॉल्ड एज मैनिपुलेशन ऑफ रिसर्च, इंस्ट्रूमेंटेशन, मटेरियल्स, प्रोसेसेस में मैनिपुलेशन। तो ये गलत चीज होती है, इट इज अनएथिकल थिंग। जैसे कि मैंने कहा, अपने जो कॉपीराइट एक्ट है उसमें से कुछ चीजें प्लेजरिज्म का लॉ नहीं है, लेकिन कुछ क्लॉज ऐसे हैं जो प्लेजरिज्म को भी प्रूव करने में काम आते हैं। दैट इज सेक्शन 57 ऑफ ऑथरशिप देता है स्पेशल राइट्स, ओके, और स्पेशल राइट्स में आपको पता है डैमेज चार्जेस और क्लेम फॉर ऑथरशिप, ये दो चीजें ये है। उसके बाद में सेक्शन 63 क्या कहता है कि कॉपीराइट का इंफ्रिंजमेंट जो होता है वो
क्रिमिनल ऑफेंस है और उसके लिए सजाएं भी उन्होंने प्रपोज की है। और एक चीज मैं आपको बताती हूँ, जैसे जो कॉमन नॉलेज होता है यानी सबको पता होने वाली चीज, हर सब्जेक्ट का कॉमन नॉलेज होता है। जैसे कि मैं बोलूंगी कि नरेंद्र मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री हैं, बच्चा बच्चा जानता है। ऐसे चीजों को जो कॉमन नॉलेज है, जो सबको पता है, उसको रेफरेंसेस देने की जरूरत नहीं होती, राइट? अभी प्लेजरिज्म में बहुत सारे स्कैंडल्स हुए हैं रियल लाइफ में। इसमें से ये जो थी मैडम इज डोरिस गुडविन, ये खुद पुलित्जर प्राइज विनिंग हिस्टोरियन थी। आपको सबको पता है पुलित्जर प्राइज ये कितना बड़ा अवार्ड है, और वो अवार्ड के बोर्ड पे भी ये थी, लेकिन शी वॉज फाउंड टू हैव एक्सीडेंटली यूज्ड अनदर वर्ड्स इन वन ऑफ हर बुक्स। किसी और के शब्दों का प्रयोग उसने अपने बुक में किया, तो उनको सजा क्या मिली? उनको बोर्ड से निकल बाहर कर दिया। शी वॉज प्रोफेसर एट कोलम्बिया यूनिवर्सिटी एंड शी वॉज फायर्ड फ्रॉम जॉब, क्योंकि उसके कामों में रैम्पेंट प्लेजरिज्म पाया गया। रैम्पेंट का मतलब है बार बार, लगातार। और ये बहुत बड़ा स्कैंडल हुआ था न्यूयॉर्क टाइम्स के साथ में। जेसन ब्लेयर उनका रिपोर्टर था और उन्होंने 2002 से लेकर 2005 तक 40 स्टोरीज लिखी न्यूयॉर्क टाइम्स में जो फैब्रिकेटेड थी। सो ही वाज फायर्ड फ्रॉम जॉब। और ये स्कैंडल का एक बहुत बड़ा झटका टॉप टू एडिटर्स को मिला, उनको भी सख्ती से राजीनामा देवा लगा। देन हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक एडमिशन हुई थी हेयर हॉन्स्टिंग की, तो उसने क्या किया कि लोकल न्यूज़पेपर में आर्टिकल लिखा विच वाज प्लेजराइज्ड वन, तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने उसका एडमिशन रिवोक कर दिया। एक बहुत ही बड़ा स्कैंडल हुआ था। आपको सबको पता है कि यूनिवर्सिटीज को कॉलेजेस को एक्रेडिट करने के लिए नैक कमिटी आती है। सो ये टाइम्स ऑफ इंडिया 23 फरवरी 2013 की न्यूज है। प्लेजरिज्म इन कॉलेजेस वाज ऑलवेज एसोसिएटेड विद डॉक्टरल स्टूडेंट्स एंड फैकल्टी मेंबर्स हु कॉपी फ्रॉम द हार्डवर्क ऑफ अदर्स एंड पास इट ऑफ एज देयर ओन। नाउ कॉलेजेस अप्लाइंग फॉर गवर्नमेंट एक्रेडिटेशन हैव बीन फाउंड इंडल्जिंग इन द सेम शेमफुल प्रैक्टिस। देखिए, एक कॉलेज था मेरठ का, उन्होंने पेजेस 38 to 139 एसएसआर के सेल्फ स्टडी रिपोर्ट के, नैक के लिए सेल्फ स्टडी रिपोर्ट सबमिट करना पड़ता है, वो हर कॉलेज का यूनिक होता है, और उसको अच्छा बनाने के लिए हम जो हायर ग्रेड मिला है कॉलेजेस को उनके एसएसआर रिफर करते जस्ट टू गेट द आइडियाज हाउ दे हैव रिटन देयर एसएसआर। लेकिन इन्होंने क्या किया, लोयोला कॉलेज ऑफ एजुकेशन चेन्नई का जो एसएसआर था उसमें से पेजेस 38 to 139 वैसे के वैसे कॉपी पेस्ट किए खुद के एसएसआर, राइट? और ये प्लेजरिज्म एक्सीडेंटली सामने आया कि योगायोग कसा म्हणतो अपन, कि नैक ने लोयला कॉलेज ऑफ एजुकेशन के जो प्रिंसिपल और सेक्रेटरी थे एस सेबेस्टियन, उनको ही इनके पीयर रिव्यू टीम में भेजा। जब उन्होंने मीडिया से बात की, मोर देन 101 पेजेस हो रहे हैं ना, इतना आप कॉपी और पेस्ट कैसे कर सकते हो किसी और के एसएसआर से? तो उन्होंने कहा कि मैं जब उनका एसएसआर रीड कर रहा था तब मुझे ऐसे लग रहा था मैं मेरे कॉलेज का एसएसआर पढ़ रहा हूँ, तो मैंने मेरे कॉलेज का एसएसआर मंगवा के उसको टैली किया, तो तकरीबन 101 पेजेस वेर एग्जैक्टली कॉपीड एंड पेस्टेड। और ये बहुत ही दुखद घटना 26 साल की वाडिया वुमेन्स कॉलेज सूरत की जो ये थी प्रोफेसर टीचर लेक्चरर, उसने खुद को हैंग करके सुसाइड कर लिया। एंड शी वॉज स्केर्ड दैट शी वुड लूज हर जॉब, क्योंकि उसके एमफिल थीसिस जो था उसमें एलिगेशंस थे प्लेजरिज्म। देखिए, बड़े बड़े लोग प्लेजरिज्म के रो में आ गए हैं। इंडिया साइंस एडवाइजर सीएनआर राव हैज अपोलोजाइज्ड फॉर नॉट नोटिसिंग सम कॉपीड टेक्स्ट इन द पेपर पब्लिश्ड लास्ट ईयर। एक ड्रामेटिक एलिगेशन ऑफ प्लेजरिज्म हुआ था डिविजनल बेंच ऑफ दिल्ली हाई कोर्ट, तो वो 2015 की केस है। एक्चुअली एक पेपर लिखा था श्वेताश्री मुजुमदार और ईशान घोष ने क्वीन मेरी जर्नल ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में, तो
एक शिप्ला रोश वर्सेस शिप्ला केस थी, तो दिल्ली हाई कोर्ट ने जो रिपोर्ट बनाया उसमें ये पेपर में के 33 पैराग्राफ्स उनके जजमेंट में कॉपी पेस्ट किए। और ये चीज जब सामने हुई आई तो दिल्ली हाई कोर्ट ने माना कि प्लेजरिज्म हुआ है और अपोलोजाइज भी किया, लेकिन उन्होंने क्या किया कि जिम्मेदारी एक इंटर्न पे डाल दी कर रहा था जिन्होंने वो रिपोर्ट ली। तो एक ड्रामेटिक केस इसकी मुल्कराज आनंद, ओके देखिए, फॉर लिफ्टिंग एन आर्टिकल बाय रिनाउंड ऑक्सफोर्ड प्रोफेसर जेनर इंद्रानी आइकट, शी राइट मिस्टर रिलिस्टली आफ्टर हर बुक क्रेन्स मॉर्निंग वाज फाउंड टू बी प्लेजराइज्ड फ्रॉम अ 1956 नॉवेल बाय एलिजाबेथ गुड। देन वी एन नारायण जो हिंदुस्तान टाइम्स के एडिटर थे, ओके उन्होंने ही भी ये प्लेजरिज्म के चार्ज के अंतर्गत रिजाइन किया। बिलेश राजपूत वाइस चांसलर ऑफ कुमान यूनिवर्सिटी रिजाइन। देन शिव खेरा को भी जो ये लिखते हैं ना मोटिवेशनल बुक्स शिव खेरा, तो वो भी प्लेजरिज्म रो में अटके हुए हैं। फ्रेंड्स ये सब चीजें हैं। अभी देखिए मेरे पास में भी काफी थीसिस वैल्यूएशन के लिए आते हैं, अभी तो सुविधाएं आ गई, पहले वो सुविधाएं नहीं थी। लेकिन मैं आपको एक ही चीज बताना चाहती हूँ कि कुछ कुछ कॉन्फ्रेंस के लिए पेपर्स हमको ऐसे आए कि एक ही पेपर है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर पे, वो जिसका वाई उमेश ओरिजिनल ऑथर है, वो नेट पे पूरा पेपर अवेलेबल है। एक कोने से एक व्यक्ति ने वो पेपर चुराया, पहले टाइटल के शब्द से लेके बिब्लियो रेफरेंसेस तक सब वैसे के वैसे, सिर्फ बीच में क्रेडेंशियल्स बदल दिए। उर्कुण को दिया तो उर्कुण ने 99% प्लेजरिज्म बताया, और सेम पेपर एक लेडी ने भेजा खुद के नाम से और बराबर प्लेजरिज्म सॉफ्टवेयर ने बताया कि ये दोनों ने एक ही पेपर भेजा है। तो इस प्रकार के जो चीजें है, अभी सॉफ्टवेयर बहुत पावरफुल आ रही है और आपको एक चीज ध्यान में रखना चाहिए हमेशा कि ऑलवेज यूज प्लेजरिज्म डिटेक्टिंग टूल्स। ओके सो देर आर सो मेनी, जैसे गूगल का सर्च बॉक्स भी आपको बताता है एक्चुअली, पता है। उसके बाद में ये देखिए टर्निटिन आइथेंटिकेट, ये कमर्शियल सॉफ्टवेयर है। और ये देखिए टर्निटिन का पेज है, आप यहाँ पे देख सकते हो, मोस्ट पावरफुल सॉफ्टवेयर है ये। और आप देख सकते हो ये 30 लैंग्वेजेस में स्कैन करता है, चाइनीज जाइनीज चाइनीज जापानीज थाई कोरियन कैटलन क्रोशियन चेक डैनिश डच फिनिश फ्रेंच जर्मन हंगेरियन इटालियन नॉर्वेजियन, ये सब भाषाओं को भी वो सपोर्ट करता है अदर देन इंग्लिश। और आप एक चीज देख सकते हो, दिस इज उर्कुंड, उर्कुंड में भी आप अभी ओरिजिनल उर्कुंड करके दे रहे हैं सॉफ्टवेयर। और यूजीसी अभी पिछले 5-6 साल से उर्कुंड को रेकमेंड कर रही है। सो फ्रेंड्स वाइल टेलिंग यू और कंक्लूडिंग दिस सेशन ऑन प्लेजरिज्म, आई वुड लाइक टू टेल यू कि सिर्फ मैकेनिकल रिपोर्ट जो जनरेट करता है सॉफ्टवेयर उसके ऊपर डिपेंड मत रहिए, उसके ऊपर में इंटेलेक्चुअल आपका खुद का काम होना जरूरी है। आप सिमिलैरिटी चेक करते वक्त एक्सक्लूजन क्राइटेरिया देखो, वो चीजें ऑफ करते जाओ, जहाँ रेफरेंस छूट गया वहाँ पे रेफरेंसेस दो, उसको ऑफ करते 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 प्लेजरिज्म को परसेंटेज आप कम ला सकते हो। अभी फ्री ऑनलाइन सॉफ्टवेयर भी अवेलेबल है, बट थीसिस पर्पस के लिए मैं नहीं बताऊंगी, इसको यूज नहीं करना, इसके बहुत सारे लिमिटेशंस है और डेटा उनके सर्वर में कहाँ जाता है पता नहीं चलता। सो डोंट यूज फॉर योर थीसिस चेक, यूज ओनली उर्कुंड। ओके अभी ये plaxscan.com है, आप देख सकते हो इस प्रकार से आप फाइल अपलोड कर सकते हो, इस प्रकार से कॉपी पेस्ट कर सकते हो, और वो आपको बता रहा है यहाँ से लिया है यहाँ से लिया है यहाँ से लिया है। ये प्लैक ट्रैकर है, plagiarism.net है, कि एक पेपर मैंने अपलोड किया वो बता रहा है कि
72% ओरिजिनलिटी, ऐसा पीडीएफ फॉर्मेट में वो निकाल के देता है। एक और पेपर दिया उनको, तो वो कहता है ओनली 2% ओरिजिनलिटी है, बाकी पूरा कॉपीड एंड पेस्टेड है, plagiarism.net, राइट। वाइपर करके भी एक सॉफ्टवेयर है जो ओपन सोर्स है। अब बच्चों के असाइनमेंट वगैरह चेक करने के लिए आप इसको यूज कर सकते हो, लेकिन नॉट फॉर द वर्क ऑफ थीसिस आई विल नॉट रिकमेंड। फ्री प्लेजरिज्म चेकर है। सो फ्रेंड्स, अच्छे से ऑनेस्टली काम कीजिए, जहाँ जहाँ आपने यूज किया है स्टाइल मैनुअल्स यूज कीजिए, रेफरेंस मैनेजमेंट टूल्स जोटेरो मेंडले एंड नोट ये सब यूज कीजिए, और प्रॉपर साइटेशन दीजिए, किसी और की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को क्रेडिट देना सीखिए, एंड आपका रिसर्च बहुत अच्छा कीजिए। सो आई वुड लाइक टू कंक्लूड माय लेक्चर विद बिल गेट, जिन्होंने कहा है कि प्लैजरिज्म को उन्होंने कहा है एंड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी थेफ्ट, राइट। उन्होंने कहा कि ये तीन वेज में होता है, स्टीलिंग विद द वेब, स्टीलिंग विद इन द वेब एंड स्टीलिंग फ्रॉम द वेब। तो ये जो आइसबर्ग है उसके जैसा आपको रहना चाहिए। देखिए आइसबर्ग का सिर्फ इतना हिस्सा ऊपर में दिखता है, यानी आप ह्यूमन बीइंग हो, आपका बिहेवियर और कैपेसिटीज दुनिया को देखते हैं, लेकिन आपके अंदर कन्विक्शंस, बिलीव्स, वैल्यूज, आइडेंटिटी होती है आप, वैल्यूज, स्टैंडर्ड्स, जजमेंट्स, पॉजिटिव एटीट्यूड, मोटिव्स, एथिक्स, बिलीफ्स, इसका सब का इम्पैक्ट आता है आपके बिहेवियर पे। तो इसके ऊपर काम करना हमें सीखना चाहिए और बहुत अच्छा रिसर्च वर्क करना चाहिए, राइट। सो हियर आई एम कंक्लूडिंग माई फर्स्ट प्रेजेंटेशन, दैट इज प्लैजरिज्म, कॉपीराइट एंड रिसर्च एथिक्स, एथिक्स इन रिसर्च पब्लिक। Over to you, madam. Yes, thank you so much, madam, for wonderful session. आणि खूप की गोष्टी तुम्ही सांगितल्या आहेत ज्या आता रिसर्च साठी खूप महत्त्वाचे आहेत. कोणाला काही डाऊट असेल तर विचारा. Yes, ma'am. I have a doubt to ask. बोलिए, बोलिए. Thank you so much, madam, for this wonderful session. मेरे क्वेश्चन मैडम, ये जो हम अपना ही जो विदिन टेक्स्ट जो हम कॉपी करते हैं विदिन द रिसर्च पेपर इटसेल्फ, कि अपना कुछ हम लिख रहे हैं, आई एम ऑडिबल मैम? हो सर, थोड़ा जोर से बोलिए। काही वेळेस, हाँ काही वेळेस नाही का मॅडम, आपण रिसर्च पेपर लिहित असताना एखादी जी फ्रेज आहे किंवा शेवटी फॉर एक्झाम्पल एखाद्या युनिव्हर्सिटीसाठी आपण सिलेबस कंटेंट ज्यावेळेस लिहितो आणि रेफरन्सेस मध्ये शेवटी आपण जेव्हा नोट्स देतो ना, नोट्स फॉर ऑफ डिफिकल्ट वर्ड्स, तर तो टेक्स्ट तिथून जर तिथून कॉपी करून इकडे पेस्ट केला एखादा जो टेस्ट आहे, टेक्स्ट जो आहे मधला, आणि शेवटी जे कॉपी आणि पेस्ट केला आणि ती नोट जर दिली आपण फुट नोट मॅडम, किंवा जी डिस्क्रिप्टिव्ह नोट जर दिली, तिथे पण ते ऍक्च्युली प्लेजरिझम दाखवत असते मॅडम, आपण स्वतः लिहिलेले ओरिजिनल, तर हे खरंच प्लेजरिझम असते का मॅडम? हे प्लेजरिझम नसते सर, त्याला ऑफ करण्यासाठी याच्यामध्ये सुविधा आहे सॉफ्टवेअर मध्ये। कोणत्या सॉफ्टवेअर मध्ये आहे मॅडम? कारण की मी आहे ना फ्री प्लेजरिझम, प्लेजरिझम चेकर नावाचा मी हे यूज केला होता। हा सर, मी तुम्हाला एक गोष्ट सांगतो, तुम्ही नोट मध्ये त्या पुस्तकाची सिलेबसला रेफर होणार आहे त्याची इन्फॉर्मेशन तुम्ही, तर हे सगळ्यांना सिमिलॅरिटी मधन एक्सक्लूड करा असं युजीसीने सांगितलेलं आहे। मी जे एक्सक्लुजन क्रायटेरिया तुम्हाला सांगितली ना, तर त्याच्यामध्ये तुम्हाला ते ऑफ करता येतं, किंवा याला प्लॅजरिझम सिमिलॅरिटी चेक मध्ये घेऊ नको, हा रेफरन्स आहे। ओके, म्हणून मी म्हटलं ना की मेकॅनिकल रिपोर्ट वरती जाऊ नका, त्याच्यावरती काम करावं लागतं ऑथरला। आणि बहुतेक वेळेस असं दिसून आलंय मॅडम की आपण किती जरी ओरिजिनल लिहिलं आणि किती जरी चांगलं लिहिलं, तर ज्यावेळेस आपण चेक करतो ना दुसरीकडे, तर त्या ठिकाणी 5-10% दाखवत असते प्लेजरिझम मॅडम। तर त्याला काय रिझन आहे?
त्याला रिझन असं आहे की त्या सॉफ्टवेअरच्या पण मर्यादा आहेत. त्याला काय आहे, त्याला डोकं नाही आहे सॉफ्टवेअरला. सॉफ्टवेअरला डोकं नाही आहे. सॉफ्टवेअरला जितक्या अच्छा कमांड दिल्या तेवढा तो सिमिलॅरिटी त्याला जिथे जिथे देतील तेथे रिसोर्सेस तो घेऊन येतो ऑनलाईन वर्ल्ड मधून. येत आहे ना लक्षात? यस मॅम. जिथे जिथे त्याला ते शब्द दिसतील तिथन तिथन तो घेऊन येईल की हे इथे दिसलं, हे इथे दिसलं, हे इथे दिसलं. तर ते जर का सबस्टॅन्शियल नसेल आणि आपण ऑनेस्ट असू तर त्याला ऑफ करता येतं सर आपल्याला. हाँ ते ठीक है मैडम, पण आपण ज्यावेळेस आपण स्वतः चेक करतो इथे, जब हम यहाँ पे खुद चेक करते है और जब हम चेक करते हैं वहां पे तो हम स्किप नहीं करते क्योंकि ये फ्री सॉफ्टवेयर है मैडम, वो हम स्किप नहीं कर सकते है. जब हम उधर सेंड करते हैं और वहां से हमें जो रिपोर्ट आता है, अपना जो रिपोर्ट यहाँ पे जनरेट होता है फ्री सॉफ्टवेयर वालों अलग रहता है और उनका अलग रहता है मैडम. यस यस मैम. यस सर, जर्नल पब्लिकेशन कसं असतं की तुम्ही उरकून मध्ये चेक केलं, जर्नल वाल्यांच्याकडे समजा जर का अटर्निटी नाही, ठीक आहे, तर तसा अनुभव असा पण पाहिला जातो की उरकूनचे जे सबस्क्रिप्शन बेस्ड डेटाबेसेस आहेत ते कमी आहेत, टर्निटीचे जास्त आहेत. तर उरकून मध्ये जर का तो तुम्हाला 10% दाखवेल तर टर्निटी 20% दाखवू शकतो. ते सॉफ्टवेअर टू सॉफ्टवेअर व्हेरी करतं. यस ते व्हेरी करत, ते तुम्हाला तर ते करावंच लागेल त्याच्यावरती वर्कआउट, कारण तो रिपोर्ट आल्यानंतर ते जर्नल वाले तुम्हाला तो रिपोर्ट पाठवतात. यस यस, त्याच्यामधन तुम्हाला ते करेक्ट करून द्यावं लागतं परत. हा करेक्ट मॅम. आणि असं काही आहे का मॅडम की जर आपण पुन्हा पुन्हा जर चेक केलं प्लेजरिझम मध्ये तर त्याचं ते परसेंटेज वाढत असते सर? त्याच्या करता ना सर तुम्ही सॉफ्टवेअर सेट कसं केलेलं आहे त्याच्यावरती डिपेंड आहे. अच्छा, म्हणजे उरकून मध्ये एक फॅसिलिटी आहे की उरकून सुरू करण्याच्या अगोदरच तुम्ही सेटिंग असं करा की आर्काइव मध्ये ते स्टोर नका करू. ओके ओके. डोंट स्टोर इन द आर्काइव ही कमांड दाबली ना हा की मग तो फ्रेशली घेतो. जितक्या वेळ तुम्ही थीसिस सबमिट कराल ना तो फ्रेश डॉक्युमेंट म्हणून घेतो. कारण की ऑलरेडी जर चेक झाला असेल त्या याच्यामध्ये आर्काइव मध्ये असेल तर तो प्लेजरिझम दाखवेल. दाखवेल ना, कारण त्याच्या आर्काइव मध्ये राहिलाय ना तो डॉक्युमेंट, त्याच्या मेमरी मध्ये आहे तर तो 100% प्लेजरिझम दाखवेल दुसऱ्या वेळेस. पण त्याच्यामध्ये एक युटिलिटी आहे डोंट आर्काइव. यस मॅम, थँक्यू. ठीक आहे मॅडम. मॅम माझा पण एक क्वेश्चन आहे, सेम आहे. मला हे विचारायचं की आता आमच्या केमिकल रिएक्शन आम्ही केम ड्रॉनी ड्रॉ करत असतो, एक सॉफ्टवेअर आहे केम ड्रॉ म्हणून, तर ते पण कधी कधी मॅडम प्लॅगरिझम आहे म्हणून दाखवतात, तर त्याच्या मागे पण काय रिझन राहणार मॅडम? नाही नाही, ते त्यांनी युजीसीने स्ट्रिक्ट डायरेक्शन दिलेले आहेत की ते एक्सक्लुजन मध्ये जात. अच्छा अच्छा, त्याला एक्सक्लूड करायचं. ओके ओके. परसेंटेज पकडायचा नाही. अच्छा, म्हणजे आम्ही स्वतःच्या हाताने जे ड्रॉ करतो म्हणजे कॉम्प्युटर मध्ये स्टँडर्ड इक्वेशन्स, फ्रेजेस, रेफरन्सेस हे एक्सक्लूड करायचे. अच्छा ठीक आहे मॅम, ठीक आहे. मॅडम ब्रेक घ्यायचा इथे थोडा. हो ब्रेक घेऊया. येस, 10 मिनिटाचा ब्रेक. मग त्याच्यानंतर काय घ्यायचंय, आयपीआर घ्यायचंय की रिसर्च मॅट्रिक्स घेऊ? रिसर्च मॅट्रिक्स बद्दल काल थोडंफार सांगितलंय. आयपीआर घेऊया मॅम. आयपीआर घेऊयात ना? ठीक आहे ठीक आहे. ओके पार्टिसिपंट 10 मिनिट का ब्रेक लीजिए, मीटिंग में ही रहिए, लीव मत करिए. ओके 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 मॅडम.